Hello, my dear friends in Nagpur. First of all, thank you so much for calling such a warm welcome to me. And I am truly honored. And you know, they say you have to be most alert in the best of the times when people praise you the most. Because never forget in life that the best mistakes, the worst mistakes of life are made in the best of times. And whatever I have today, I believe the giver is the Almighty. We are what we are by the grace of God and the blessing of elders. I am not Rakesh Jhunjhunwala because I am Rakesh Jhunjhunwala. I am Rakesh Jhunjhunwala because he has chosen me to be Rakesh Jhunjhunwala. And all adjectives in life are temporary and transient. They may be here, they may not be here tomorrow. Success, wealth, fame, happiness, beauty, they are just fleeting past. So let's not get intoxicated by them. I must all tell the fair ladies that the stock market, if you want to know the stock market well, the men must understand women well. Because markets are like women, always commanding, always mistress, always uncertain. Always volatile, always exciting. And I truly feel that, I'm not saying it to make you laugh, because see, you cannot have a good relationship with a woman by bro-beating her, by bullying her. The only way you can have a good relationship with a woman is by accepting her, by following her, by respecting her, by learning from her. And the stock market is exactly like that. If you want to learn the market, see, the process to learn the market is a journey and not a destination. So the process of learning is continuous. But if you want to learn, you have to be humble. If anything goes wrong, you must realize that you have made a mistake. Market has not made a mistake. I think that humility is very, very important to understand markets. But markets are very peculiar. You cannot be taught markets. You have to learn markets. My mother teaches cooking to my cook, but I don't know, his dal is not as good as my mother's. So he has to learn by the process of learning again and again. What else can I say? I have all the time, I have a flight which I can take even at 12 o'clock in the night. So I have all the time, I can answer all your questions. Please feel free and frank to ask any question you want. Thank you. राकेश भाई साहब, सबसे पहला सवाल कि 5000 रुपए से शुरू की हुई जर्नी आज हजारों करोड़ तक पहुंची है, आप मार्केट में आए कैसे? आप एक इनकम टैक्स ऑफिसर के बेटे हैं, आप मार्केट में आए कैसे और ये जर्नी कैसी थी? देख शिवानी, हूँ तो मैं इनकम टैक्स ऑफिसर का बेटा, लेकिन हूँ मारवाड़ी अग्रवाल। तो व्यापार हमारे खून में है, और मेरे पिताजी को भी शेयर बाजार में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट होता था। तो जब मैं 12, 13, 14 साल का उम्र का था, तो उनके दोस्त आते थे शाम को, वो लोग डिस्कस करते थे। वो समय में सेंचुरी मिल्स, गुजरात स्टेट फर्टिलाइजर, ग्वालियर रेहन, टाटा स्टील, ये सब बड़ी कंपनियां फेवरेट कंपनीज थी। तो मैं हमेशा बहुत इंक्यूजिव बच्चा था। सो माई फादर, यू नो, मैं अपने फादर को बहुत क्वेश्चन पूछता था, ये टाटा स्टील का भाव क्यों बढ़ गया, सेंचुरी क्यों घट गया। तो वो बोलते थे, देख तू, वो टाइम पे कोई कंप्यूटर हुआ नहीं करता था, 12 से 2 बजा रहा करता था, हम तो पढ़ते थे, हमको भाव, ये दिन का भाव नेक्स्ट डे ही मालूम पड़ता था। तो डैडी बोलते थे, देख आज पेपर पर देख, ग्वालियर रेहन की खबर आई है ना, आज ग्वालियर रेहन का भाव बढ़ेगा या घटेगा, कल उसको चेक करना। तो मैं चेक करता था, फिर बैलेंस शीट पढ़ने लगा। तो उस उम्र में लोगों को बहुत इंटरेस्ट होता है, किसको पायलट बनना है, किसको गाड़ियों में इंटरेस्ट है। सब वो इनमें लड़कों को, सब लड़कियों में इंटरेस्ट रहता था, मेरे को शेयर बाजार में इंटरेस्ट हो गया। तो मेरे फादर बहुत डेमोक्रेटिक फादर थे, वो हमेशा ये बोलते थे कि भाई तेरे को जो करना है तू कर, ठीक है। मेरा एक बड़ा भाई था, उसको वो चार्टर्ड अकाउंटेंट हो गया था, मेरे फादर वो प्रैक्टिस करता था। तो बोला, मेरे एक बेटे को प्रैक्टिस कराना चाहता था, वो कर रहा है, अब तेरे को जो करना है वो कर। तो बीकॉम हुई, तो मैं बोला मैं तो जाता हूँ शेयर बाजार। तो बोले, शेयर बाजार कल कड़का हो गया वहां पे तो क्या करेगा, कोई नौकरी भी नहीं देगा, पहले सीए कर। तो मैंने सीए किया, तो सीए हुए तो डैडी बोले, अरे तू अभी क्या करेगा? मैं बोला, डैडी शेयर बाजार जाऊंगा। शेयर बाजार में क्या करेगा? मैं बोलूंगा इन्वेस्टमेंट करूंगा। तो बोले, इन्वेस्ट करेगा तो ठीक है, लेकिन पैसा कहाँ है? मेरे सामने ऐसे नहीं करना, मैं ऐसे कर दूंगा। आप समझे ना,
लेकिन उन्होंने कहा कि देख मेरे पास मुंबई में घर है, कुछ भी हुआ तो तू रह सकता है, तू पढ़ा लिखा चार्टर्ड अकाउंटेंट है, आप समझे ना, तो तेरे को नौकरी मिल जाएगी और बॉम्बे में घर रहे और नौकरी रहे तो कोई तकलीफ नहीं है। बोले देख नेवर फॉरगेट योर वर्ड इज योर बॉन्ड, नेवर फॉरगेट योर वर्ड इज योर बॉन्ड, बी फियरलेस राइट एंड मे गॉड ब्लेस यू फॉर इज द ओनली ब्लेसर, बट वन थिंग फॉरगेट इट, डोंट फॉरगेट इन लाइफ, यू हैव माई ब्लेसिंग्स बट नॉट एनी मनी फ्रॉम मी। मेरी मम्मी ने बोला, हम तो मारवाड़ी कंजर्वेटिव फैमिली के थे, मम्मी ने बोला तू शेयर बाजार जाएगा तो उसे शादी कौन करेगा। मैं बोला मम्मी डरो मत, एक कम बहु रहेगी आपको तंग करने के लिए। फिर वो 5,000 रुपए लेके मैं तो गया शेयर बाजार, पापा मम्मी के साथ रहता था, शादी हुई नहीं थी, घर का खर्चा पापा मम्मी चलाते थे, तो मेरा भाई प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट था, तो उन्होंने उसने मुझे उनके 2-3 क्लाइंटों से इंट्रोड्यूस करा दिया, तो मैंने उनको कन्विंस कर दिया। वो जमाने में ब्याज 12-13% मिलता था, मैं बोला मैं 18% ब्याज दूंगा, मैं आप मुझे पैसा दीजिए। तो पहले एक लेडी ने दिया, वो बोले सिक्योरिटी में, बोला सिक्योरिटी में तो मैं हूँ, मेरे पास और कुछ नहीं है। तो बोली ठीक है मैं तुझे 2.5 लाख रुपये दूंगा, पहले 1.25 लाख रुपया ले, उसके शेयर ले, वो शेयर मुझे सिक्योरिटी में दे, फिर 1.25 लाख और दे। तो मैंने वैसे चालू किया। फिर एक ब्रदर के क्लाइंट ने 10 लाख रुपया दिया, और आप बिलीव नहीं करेंगे 1985 की बात है, मैंने एक साल में वो 12.5 लाख रुपये से करीब 30 लाख रुपये कमाए, और वो जमाने में 4 लाख रुपये टैक्स भरा। तो ये तो भगवान ने, मतलब पिताजी एंकरेज नहीं करते थे, भाई के क्लाइंट नहीं रहते थे, तो मेरे को तो ये सब पैसा वैसा मिलने वाला नहीं था। फिर शादी हुई, 2-3 साल मंदे थे, फिर बहुत कहानी है, सेसा गोवा के शेयर लिए, 25 रुपये में लिए थे मैंने, 65 का भाव हो गया 4 महीने में, 25 का 65, वो जो मैंने 25 लाख रुपये कमाए थे वो सब टाटा पावर के शेयर ले लिए, वो लिए थे 150 में, उनका भाव हो गया 1,000, तो 2-4 करोड़ रुपये, 2-3 करोड़ रुपये हो गए। फिर मधु धनवटे का एक बजट आया, उसमें हमारे शेयर बाजार में शेयर सब ऐसे शेयर ठोके कि मालूम नहीं कोई बॉक्सिंग मैच है, जो आए बोले बेच दो बेच दो। और मुझे एक लगता था कि वीपी सिंह थे ठाकुर, लेकिन व्यापारी आदमी थे, ही वॉज द मैन हु फर्स्ट एबॉलिश्ड एस्टेट ड्यूटी इन इंडिया, ब्रॉट डाउन द रेट्स ऑफ टैक्स टू 60%, तो मुझे लगता था बजट खराब नहीं आएगा। तो मेरे पास जो 2.5-3 करोड़ रुपया था मैंने स्टेक में लगा दिया 1989 के बजट में, और आप बिलीव नहीं करें बोलू किसको, और मेरी शादी हुई तो मेरी वाइफ पैसे वाली फैमिली की थी, वो एसी रूम में रहती थी, गाड़ी थी हमारे पास, ना गाड़ी थी हम तो बस में जाते थे, मेरी वाइफ ने मेरे को जिंदगी में आज तक एक ही चीज मांगी है, अपने रूम में एसी कब लगेगा। उस दिन समझिए जब बजट शाम को आता था, बाजार 6 से 9 रहता था, तो 6 बजे मेरी नेटवर्थ 3 करोड़ थी और 9 बजे मेरी नेटवर्थ 20 करोड़ थी। तो मैंने जाके बस एक ही चीज की, रेखा को घर पहुंचा रात को 2 बजे, सब डिस्कस वगैरह करके मैंने बोला रेखा अपने एसी आ गया। और फिर भगवान ने साथ दिया, और हमने क्या किया, कभी गलत काम नहीं किया पैसा कमाने के लिए। हमारे डैडी क्या बोलते थे, ये शेयर बाजार है, यहाँ कोई बीवी के बांगड़ बेच के आता है, कोई बीवी को बेच के आता है, कभी किसकी हाई नहीं लेना चाहिए। तो वो दिन है और आज का दिन है, कभी मैं कोई शेयर को मैनिपुलेट करूं, इधर बेचूं उधर लूं, वो सब धंधे हमको आते ही नहीं है, आप समझे ना, और ना करने हैं, करने हैं तो आते हैं लेकिन करने ही नहीं है। तो भगवान ने आज भगवान के बहुत क्या बोल सकते हैं कि आई हैव फार लेसर वेल्थ देन पीपल थिंक, बट फार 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 मोर देन आई नीड, बिकॉज वेल्थ ऑल्सो हैज अ पर्पस। क्या करूंगा पैसे का, बच्चे को 200-500 करोड़ दे दूंगा, उसके बाद इससे मैं तो बहुत बार सोचता हूँ कि मरता हूँ मैं कमाने के लिए, मजा मेरे जवाई और बहू करने वाले और बेटे और बेटी है। आप समझे ना, तो खुश हूँ, करता वो हूँ जो मैं चाहता हूँ, इट द वेल्थ अलाउज मी टू डू व्हाट आई वांट एंड आई लिव लाइफ बाय माय टर्म्स एंड व्हाट एवर सक्सेस आई हैव हैड, आई थिंक पेशेंस, हार्ड वर्क, टेकिंग डिफीट विद अ स्माइल। मुझे बहुत बार नुकसान हुआ जिंदगी, बहुत बार सेटबैक लगा है, मैंने बहुत बार शेयर बेचे पैसा नुकसान ही भरने के लिए, लेकिन एक बार हो गया, सी नेवर बी अफ्रेड टू मेक अ मिस्टेक, ओनली मेक वन यू कैन अफोर्ड सो दैट यू मे लिव टू मेक अनदर वन, बिकॉज इफ यू आर अफ्रेड टू मेक अ मिस्टेक यू कैन नॉट टेक एनी डिसीजन इन लाइफ। तो मुझे गलती होती है, मैंने कंपनी में पैसा लगाया A to Z,
और 150 करोड़ रुपया खोया उसमें। मैंने कभी उसके प्रमोटर से तेज बात नहीं की। मैंने बोला मैंने उसको परखने में गलती की। अपना डिसीजन के लिए अपने आप को ब्लेम करो, उससे सीखो और भूलो उसको। क्या बात है। हम लोग जब मार्केट में काम करते हैं या फिर एक सामान्य निवेशक जब मार्केट में काम करता है तो वो टिप्स पर काम करता है कि राकेश झुंझुनवाला ने क्या स्टॉक खरीदा वो खरीदेंगे, दमानी सर ने क्या खरीदा वो खरीदेंगे। व्हेन यू स्टार्टेड, आपने किसी की टिप पर कभी काम किया था? और नॉर्मली टिप्स और खबरों पर काम करना चाहिए क्या? वेल, टिप्स आर हेरेडिस्ट और हेल्थ। और मेरी बीवी को नहीं मालूम है मैंने क्या दिया या बेचा, आपको क्या मालूम पड़ेगा। ऑल्दो आई डोंट माइंड एनी, बट मैं तो बोल देता हूँ। देखिए क्या है कि पैसा बनाना इतना ही आसान होता तो हिंदुस्तान में कोई भिखारी रहता? मतलब दमानी जी ने क्या लिया, मैंने क्या लिया, हमने पहले 99% तो सब फॉल्स रहते हैं। लोग शेयर लेते हैं, लॉन्ग रूमर फैला देते हैं। और ये आई थिंक टिप्स आर वेरी वेरी इंजरियस टू हेल्थ। और दूसरी जी एक चीज़ ये, मैं कभी टिप देना नहीं चाहता हूँ कि मैं आपको बोल दूं कि आप एक्स वाई जेड कंपनी ले लीजिए और कल कोई चीज बदल जाए जो आपको नहीं मालूम है या आपको जिसकी समझ नहीं है। मैं तो शेयर बेच दूंगा, क्या मैं नागपुर आऊंगा आपको बोलने? सो यू लिव इन सच अ डायनेमिक मार्केट, सच अ चेंजिंग मार्केट दैट यू नो आपको हर चीज इन्वेस्ट नहीं करनी पड़ेगी, उसको कॉन्स्टेंटली रिव्यू करना पड़ेगा। वो रिव्यू कौन करेगा? और मैं तो गाड़ी में शिवानी को बोल रहा था कि मेरे को तो एडवाइस, मेरी एडवाइस तो ये है कि आप म्यूचुअल फंड के थ्रू ही जाइए। और मैं समझाता हूँ आपको कि मुझे बुखार होता है तो मैं तो क्रोसिन ले लेता हूँ। मेरी मम्मी और रेखा, मेरी वाइफ को मालूम पड़े तो वो तो डॉक्टर को बुलाते हैं। वाई? बिकॉज माई मेडिसिन और माई हेल्थ नीड्स प्रोफेशनल एडवाइस। तो ये जो इन्वेस्टिंग है ये कोई ईजी कार्यक्रम तो है नहीं, आप समझे ना। पैसे का मामला है, बहुत समझ चाहिए, बहुत फॉलोअप चाहिए। और आज 2-2.5% कि फीस लेके कोई आपको देने को तैयार है, 1.5-2%, तो आप खुद क्यों उसकी उस काम खुद के डिसीशन या एबिलिटी से क्यों करें? बहुत जन करना चाहते हैं क्योंकि उनको शौक है। ठीक है, आपको शौक है तो 95% पैसा म्यूचुअल फंड में डालिए ना, 5% खुद के लिए। या तो आप फुल टाइम इन्वेस्टर रहिए, पढ़िए, समझिए उसको, वो आप कर सकते हैं। एवरीबॉडी कैन ट्राई। बहुत कोई बैलेंस शीट समझने वाला ही अच्छा इन्वेस्टर हो ऐसा नहीं है। बट टिप्स आर हार्डली आर ट्रेमेंडसली हैजार्डस फॉर हेल्थ। और दूसरी चीज, मैंने निवेशकों में क्या देखा है कि मैं आपको कहानी समझाता हूँ। पहले मुझे विस्की पीने का बहुत शौक है, तो बॉम्बे में एक बार है मरीन होटल में जेफरीज, तो मैं वहाँ रोज जाता था। तो मैं आऊँ वहाँ चालू क्या सू लागे चाहिए, अभी सू लेवानू सू घट सू बेचवान हुआ। मैं बोला अभी अभी तो सब बेच के नहीं लेके आए, अभी जरा दारू पी रहा आराम करने दो। अब कोई प्रीटी औरत आए पूछने के लिए, उसको कैसे ना बोले? तो उसको बोलो एक्स वाई जेड शेयर ले लो। अच्छा कितना बढ़ेगा? मैं बोला 3 साल में डबल होएगा। बस खाली 3 साल में डबल? मैं बोला देख महालक्ष्मी रेस्कोर्स का एड्रेस देता हूँ, वहां जाके घोड़े खेल। मतलब क्या है कि निवेशकों का एक्सपेक्टेशन क्या है कि ये तो रेस्कोर्स है, अरे 6 महीने में डबल होना चाहिए, 1 साल में डायरेक्ट ट्रेबल होना चाहिए, ये थोड़ा कोई रिस्कोर्स है। जो एटीट्यूड ही है वो एटीट्यूड ही है कि कोई यहाँ गोल्ड जैकपॉट लगना चाहिए। और उस एटीट्यूड की वजह से लोग को ग्रीड आ जाती है, और ग्रीड आ जाती है तो कोई भी कुछ समझाता है समझ लेते हैं कर लेते हैं। इसके बजाय एटीट्यूड ये होना चाहिए कि भाई आपको बैंक में 7% 8% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है, उस पर टैक्स लगते हैं। शेयर बाजार में आपको 18% मिले टैक्स फ्री मिलता है, तो 18% में आप किंग हो। तो बेसिकली देखिए इतनी बड़ी सभा को आप बोलेंगे हम राकेश झुंझुनवाला से थोड़ा भी सुनने हैं कि 15-18% रिटर्न मिले हमको, लेकिन क्या करें, वो भी सच्चाई वो बोलना पड़ेगा ना। कि सच्चाई यही है कि 15-21% के बीच से ज्यादा रिटर्न आना बहुत मुश्किल है। और आप लोगों ने बहुतों ने खुद निवेशक मत सोचिए, मैं समझता हूँ मैं बहुत शाना है होशियार हूँ, खुद कोशिश करी होगी, लेकिन बहुत कमों ने कमाए हैं। तो एक होशियार आदमी को एक्सपीरियंस इज अ टीचर, आप समझे ना। आई डोंट नो वेदर आई शुड शेयर दिस ऑन शिवानी, बट आई थिंक आई हैव टू से द ट्रुथ एंड दिस इज द ट्रुथ। बताइए।
that you need professional advice for investment. And tips are extremely, extremely hazardous for health. Thank you. अगला सवाल कि जो लोग टिप्स पर काम, मतलब आपने बताया टिप्स पर काम मत करिए, 95% म्यूचुअल फंड्स में लगाइए, 5% स्टॉक मार्केट्स में लगाइए और मेक इट एज योर प्रोफेशन, फुल टाइम उसको डिवोट करिए. हाउ टू स्टार्ट? प्रोफेशन है तो आप खुद लगाइए. हाँ, बट फुल टाइम प्रोफेशन के लिए भी सीखने के लिए टाइम लगता है. कैसे सीखे? देखिए, मैं अपने लिए समझता हूँ कि आई हैव मच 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 लर्न्ड, बहुत कुछ सीखा है मैंने, लेकिन जो सीखना मुझे अभी वो बहुत ज्यादा है. The quest to learn is a journey, not a destination. It's a very, very important thing. So, you know, you cannot learn in a day. And you cannot learn by following anybody. Ek cheez zindagi mein meri progress ki main samajhta hu, karan ye bhi tha ki I am very defined by nature. Koi kuch bol de to main manta nahi hu. Main wohi karunga jo mujhe just hai. Lekin main kaise kar, because I could get success, success, success. Then only I could get confidence in my judgment. Then only I had the will to put according to my judgment. So to start in a small way, learn. So it's a very difficult journey. I'm not comparing myself to anybody, but it is, you know, like being Rahul Dravid as a batsman. It's an extremely difficult task. 5 days test mein khade rehna. Nahi, usko test mein nahi, wo samne Hadley aake ball milta marta hai, to uspe wicket mein jata hai ki tum sixer marte ho. अभी की जो रैली चली थी मोदी जी जब प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट डिक्लेयर हुए थे, आपने कहा था कि ये मदर ऑफ ऑल बुल रैली होगी, तो अभी क्या सोचते हैं क्योंकि मार्केट तो इतना टूट रहा है? देख, मैं आई स्टिल होल्ड, मैंने जो वो टाइम 214 में बोला और लिखा उसमें मैं गलत हो गया हूँ, समय से एक्चुअल गलत हो गया हूँ, कि मैं समझता था कि 2015-16-17 में द मदर ऑफ ऑल बुल मार्केट वुड हैव स्टार्टेड. बट आई स्टिल बिलीव दैट डिस्पाइट बीइंग रॉन्ग, the mother of all bull markets is still ahead of us. और उसका कारण ये है कि हिंदुस्तान में मैंने underestimate किया कि देख, एक हिंदुस्तान has got inherent quality of skilled people, a democracy, a savings rate, and skilled people have is what has made societies, right? Savings के बिना investment नहीं हो सकता है, investment के बिना growth नहीं हो सकता है, और अपन बेसिकली एक हिंदू नेशन है. एक हिंदू नेशन की जो अपनी सबसे बड़ी मार्क है इज टॉलरेंस. ये सब जो घर वापसी, ना इसको मार दिया ना उसको मार दिया, मैं बोलता हूँ देर इज नो डाइवर्स सोसाइटी एज इंडिया. विच कॉन्स्टिट्यूशन इन द वर्ल्ड रिकग्नाइजेस 29 लैंग्वेजेस? आप नागपुर में 100 विलेज जाओगे तो हर विलेज में चावल अलग तरीके से बनेगा. अपने खाने में क्या डाइवर्सिटी है, कपड़े में क्या डाइवर्सिटी है, एक दो इंस्टेंस. सो इंडिया इज अ, अकॉर्डिंग टू मी, इंडिया इज अ ग्रेट लैंड वेयर यू नो टॉलरेंस इज व्हाट वी आर. अपन क्या बोलते हैं कि सर्व धर्म एक है. यू कैन नॉट बी कन्वर्टेड टू हिंदुइज्म, यू हैव टू बी बॉर्न टू हिंदुइज्म. हिंदुइज्म इज नॉट अ रिलीजन, इट्स अ वे ऑफ लाइफ. इट वॉज हिंदुइज्म विच फर्स्ट कंसर्न फॉर द एनवायरमेंट. आपकी मम्मी आपकी दादी खाना नहीं खाएगी, गांव ग्रास देगी. गांव ग्रास क्या है कि एनिमल्स को खाना खिलाओ फिर खाओ, उसका मतलब ये है. तो यू नो वी आर अ टॉलरेंट, एंड व्हाट इज द मॉडर्न वर्ल्ड, इट इज अबाउट टॉलरेंस, इट इज अबाउट चेंज. इट्स ओनली दोज हु आर टॉलरेंट हु कैन चेंज. सो इंडिया हैज गॉट स्किल्स, इट्स अ डेमोक्रेसी, इट्स गॉट अ सेविंग्स रेट, इट्स गॉट दैट एबिलिटी टू इम्बाइब चेंज. सो व्हाई इंडिया विल नॉट ग्रो? इंडिया हैज वास्ट नेचुरल रिसोर्सेज. भगवान ऐसा नहीं करेगा कि खाली ऑयल, सऊदी अरेबिया की ऑयल, अरे सैंड फील्ड में देगा, रेगिस्तान में, सऊदी अरेबिया में देगा और राजस्थान में नहीं देगा. वी हैव नॉट फाउंड इट. सो वी हैव गॉट एवरीथिंग दैट इज नीडेड फॉर चेंज. वी आर एन अमेरिका इन द मेकिंग, लेट मी टेल यू. द क्वेश्चन इज द टाइम. सो यू नो आई अंडर एस्टिमेटेड द टाइम इट विल टेक टू ब्रिंग अबाउट दिस चेंज. फडणवीस साहब भी इतना काम कर रहे हैं टू ब्रिंग चेंज, बट लुक एट द अपोजिशन इज फेसिंग. आप देखिए सॉफ्टवेयर, जहां हिंदुस्तान के कोई गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस नहीं, वेयर वी हैव रीच्ड. और इंडिया का मेन एक्सपोर्ट सॉफ्टवेयर, देयर इज नो कंपटीशन टू इट. पढ़े लिखे इंजीनियर तो चाहिए अरे सॉफ्टवेयर का काम करने के. तो आई बिलीव
एंड आई एम इंडिया बुल, नॉट अ स्टॉक मार्केट बुल, इंडिया बुल. 1985 से मेरे को फेथ है दिस कंट्री विल डेवलप. एंड सर वी हैव डेवलप, वी हैव रेज्ड द बेस रेट ऑफ ग्रोथ इन एवरी डिकेड सिंस इंडिपेंडेंस. आई एम एबल टू कन्वे कि 1950 से 60 में अपन 3% ग्रो किए, 1960 से 70 में 4% ग्रो किए, 1960 से 80 में 5%, 2000 से 2010 में 7.5%. सो वी हैव ग्रोन, वी हैव रिजन, यू नो वी हैव रेज्ड अवर बेस लेवल ऑफ ग्रोथ इन एवरी डिकेड. एंड इंडिया हैज गॉट द मोस्ट फेवरेबल डेमोग्राफिक्स. डेमोग्राफिक्स आप समझते हैं कि कितने जितने काम करने वाले हैं और कितने बुढ़े और बच्चे. आपने अमेरिका में बेबी बूमर्स के बारे में सुना होगा, वो जब एज था जब अमेरिका का मोस्ट फेवरेबल डेमोग्राफिक्स था 1950 से लेकर 1970 तक, वही टाइम है अमेरिका ने सबसे अच्छा ग्रो किया. तो इंडिया में ग्रोथ के सब इंग्रेडिएंट्स हैं, तो इंडिया क्यों नहीं ग्रो होगा. अपन आदमी को मार्स में भिजा रहे हैं, स्पेस में भिजा रहे हैं, हमने एटॉमिक बॉम्ब बनाया, किससे चोरी करी नहीं, किससे चोरी करी नहीं टेक्नोलॉजी की, किसको एटॉमिक बॉम्ब बेचा नहीं, आप समझे ना. तो इस हिंदुस्तान को क्यों ग्रोथ नहीं आएगा. खाली ये नेहरू जी का सोशलिज्म नहीं रहता तो हिंदुस्तान आज अलग रहता. तो वी हैव टू गेट रिड ऑफ इट, वी हैव टू गेट रिड ऑफ इट, टू गेट रिड ऑफ इट. अभी आपने फर्टिलाइजर सब्सिडी चालू कर दी, अभी 1,10,000 करोड़ साला दाल और यूरिया मारो ग्राउंड, खेत भी खराब होता है 1,00,000, उसकी वजह आप इरीगेशन में डालो और इन्वेस्टमेंट करिए एग्रीकल्चर में. लेकिन पॉलिटिकल क्लास में कोई हु विल टेक दैट डिसीजन. बेल्जियम प्राइम मिनिस्टर ने बहुत अच्छा बोला, आई नो वॉट इज टू बी डन, मैं जानता हूं क्या करना चाहिए, लेकिन उसके बाद मुझे इलेक्ट कौन करेगा. सो द क्वेश्चन इज हाउ इट इज टेकिंग इट, ऑल दिस विल चेंज, राइट. आप बताइए, आप एक देश बताइए दुनिया में मिड साइज नेशन जिसने 100 साल तक प्रॉस्पेरिटी देखी है विदाउट डेमोक्रेसी. वी आर फुल डेमोक्रेसी. तो इस देश क्यों नहीं, इस देश की प्रॉस्पेरिटी आएगी. अरे तुम सिंगापुर से कंपेयर कर रहे हो, तुम खाली बॉम्बे दे दो ना मुझे डेवलप करने के लिए, सिंगापुर का बाप बना के दिखाता हूं. वी आर कंट्री 130 बिलियन पीपल. सो व्हाई दिस नेशन विल नॉट डेवलप, ओनली थिंग इट इज टेकिंग मोर टाइम देन वी एस्टिमेटेड. बट इंडिया में क्या होता है, इंडिया बायोलॉजिकली इवॉल्व्स. जैसे एक पेड़ उगता है ना, पेड़ बराबर टाइम से उगता है तो वो जीता है, बढ़ता है, बीच में नहीं खत्म हो जाता है. सो दैट एवोल्यूशन इन इंडिया इज परफेक्ट. तो मुझे लगता है आई एम अ बुल बिकॉज ऑल अर्निंग्स, ऑल वैल्यूएशंस, ऑल स्टॉक प्राइस आर स्लेव ऑफ अर्निंग्स. अर्निंग बढ़ेगी तो भाव बढ़ेगा, अर्निंग कब बढ़ेगी जब इकोनॉमी बढ़ेगी. तो अब जैसे पहले सिस्टम था कि क्या है, पावर प्लांट है, 400 करोड़ का पावर प्लांट है, 600 करोड़ का बिल बनाओ, दिल्ली से परमिट लाओ, फिर कोल का परमिट लाओ, फिर बैंक से लोन लो. अभी वो सब खत्म होना पड़ेगा ना. लेकिन वो सब जो हो गया उसका पेन किसको तो लेना पड़ेगा. सो टू चेंज ऑल दीज थिंग्स विल टेक टाइम, बट आई हैव नो डाउट द मदर ऑफ ऑल बुल मार्केट्स इज अहेड ऑफ अस एंड नॉट अ डिस्टेंट हेड. मतलब पिताजी से पूछो ना धन कब दे रहे हो, तो देता हूं बेटा. तो मैंने बोला एक दिन पिताजी को, कब, बोले नहीं बहुत दूर नहीं, अभी पास ही है. तो ऐसा भी बुल मार्केट बहुत दूर नहीं है, पास है. इतनी सारी बातें की कि चीजें बदल रही है. मोदी जी जिस तरीके से काम कर रहे हैं, आर यू हैप्पी टू सी हाउ गवर्नमेंट इज वर्किंग? वेल आई थिंक यू नो, बट यू इट इज इट वॉज प्री मेच्योर ऑफ अस to expect that Mr. Modi could bring a change so fast. To extrapolate Gujarat into Delhi. But I think both are different animals. So I think that he knows what has to be done. And he's doing what he can. But it's going to take time. It's not going to be as fast as we thought. Second thing I like most is, at least we have a government which is proud of this country. But we are not... Jansang jab bani thi, तो जनसंघ ने बोला था कि हमको यूनाइटेड नेशंस असेंबली का मेंबर बनना है. देयर इज प्राइड फॉर एवरीथिंग व्हिच इज इंडियन.
आज योगा प्रमोट करने वाला तो कुछ आया। अमेरिका में भारतीय चीज सबसे बड़ी क्या है? सॉफ्टवेयर और योगा। सो अपार्ट फ्रॉम द इकोनॉमिक, देखिए इकोनॉमिक चेंज तो आएगा एंड इट विल बी फेल्ट मोर एज टाइम पासेस, बट जो सिस्टम है, जो ब्यूरोक्रेसी है, ओनली थिंग आई थिंक आई विश मिस्टर मोदी नीड्स लॉट ऑफ कॉम्पिटेंट पीपल अराउंड हिम हु आर वेल डेलीगेटेड। How about his cabinet ministry? Who is performing good and? मुझे क्या जेल भी जाएगी क्या तू? No comments. No comments. Everybody is trying to do his best. एक है कि इतनी बड़ी रेल है जो अब तक अनटच थी, रेल सेक्टर, उसमें बहुत सारा इन्वेस्टमेंट आने की कगार पर है, आएगा, चीजें कैसे बदलेगी इन टर्म्स ऑफ? बिल्कुल आएगा। हिंदुस्तान में हर चीज में इन्वेस्टमेंट आएगा, बट आई डोंट एग्री विद द बुलेट ट्रेन। इंडिया डजंट नीड अ बुलेट ट्रेन। इंडिया फर्स्ट नीड्स ब्रॉड गेज इन एवरी पार्ट ऑफ दिस कंट्री, ट्रेन इन एवरी पार्ट ऑफ नॉर्थ ईस्ट इंडिया। रेल, लेट अस बी फ्री टू से इट व्हाट इज रॉन्ग। जस्ट बिकॉज मिस्टर मोदी डिसाइड, मिस्टर मोदी वॉन्ट्स अ बुलेट ट्रेन, डजंट मीन वी एग्री विद इट, राइट? ऑल्दो आई एम अ स्टॉन्च, मुझे कोई रात को उठा के चार थप्पड़ देगा तो मैं नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी बोल के सो जाऊंगा। आप समझे ना? एंड सी ही इज डूइंग हिज बेस्ट। आई डोंट थिंक एनीबडी हैज सो मच एनर्जी। ही हैज रेज्ड द रिस्पेक्ट ऑफ इंडिया लाइक एनीथिंग अब्रॉड, राइट? और एक चीज पक्का है कि दुनिया हिंदुस्तान के दरवाजे पे खड़ी है पैसा लगाने को, लेकिन अपने को उस दरवाजे को कैसे खोल के उसके अंदर क्या दिखाना और कैसे लाना, वी नीड मोर स्पिरिटेड टीम वर्क। ऐसा पैसा आएगा हिंदुस्तान में कि अपन बोलेंगे नहीं चाहिए अभी पैसा, और जाएंगे कहां? इनको 125 खाने वाले कहां मिलने वाले? कोई भी कंपनी को चॉकलेट बेचनी है, किसको बेचेगा? हर अमेरिकन 50 किलो चॉकलेट रोज खाता है, 180 किलो का वजन है, उसको कितनी चॉकलेट? आई मीन दे आर कंज्यूमिंग सो मच। तो मेरे को लगता है बहुत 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 पैसा आएगा। और देखो, द फर्स्ट क्वालिटी इन्वेस्टर नीड्स, he has to be an optimist, otherwise Reserve Bank of India bonds are always there for you. आपने बीच में टॉलरेंस और इनटॉलरेंस की बात करी थी, would you like to comment on what intolerance and tolerance जो इतना सारा बवाल चल रहा है? Well, physical violence of any kind is intolerance, first of all I like to say, but that doesn't mean that we should not have the right to propagate what we want, but that propagation cannot be anti-national or anti-constitutional. So I don't agree ki bhai kis koi bolta hai ki kisne beef khai to uski death maar di, malum nahi hai pakka ki pakki baat kya hai. Okay, that's wrong, but I have a right to propose beef. I have a right to say that I will make a mandir in Ayodhya. I have a right to say ki main kyon nahi घर वापसी कर सकता हूं। अगर हिंदू को मुसलमान बना सकते हो तो मैं मुसलमान को हिंदू नहीं बना सकता हूं, क्या गलती है उसमें? और अपन सब एलिटिस्ट पढ़े लिखे हिंदू चुप बैठते उसमें, नहीं नहीं सोशली कोई पार्टी होगी, सूथ व्हाट्स हैपनिंग, घर वापसी, अरे ब्लडी यू आर कन्वर्टिंग आवर हिंदूज इनटू मुस्लिम्स, यू डोंट वांट टू कमेंट ऑन दैट, एंड व्हाई इज अ नेशन शुड बी अलाउ दैट? So I mind, आज आप बताइए कॉमन सिविल कोड क्या है? आज मेरी वाइफ की, आज मुझे रेखा को छोड़ना पड़े तो 100 बार कोर्ट में जाओ, आधा से ज्यादा धन दो, सब बच्चे दो, खुद रोड पे आ जाओ, और समझो मेरी साली है उसने एक मुसलमान से शादी करी, बोले तलाक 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 बाय बाय। तो ये क्या मतलब है कि why should we not have uniform civil code? You tell me. We want a modern civil society. I have very strong views on this, right? And I support Hinduism. I don't go to the temple. I believe there is one God. We have to bow before him. We don't know his name. My biggest gods are my father and mother. उनसे बड़ा भगवान नहीं है मेरे लिए. लेकिन ये बात पक्का है कि I cannot be a minority in my own country.
आज मुझे डांडिया नहीं खेलने देते हैं 12 बजे के बाद। क्यों भाई? साल में 9 दिन बॉम्बे में डांडिया कौन खेलते हैं? सब जन खेलते हैं, क्रिश्चियन हो, सिंधी हो, मारवाड़ी हो, पंजाबी हो। आज एक बार अलाउ करता है 12 बजे के बाद डांडिया। मुंबई में कुछ ही 9:30 बजे के पहले चालू ही नहीं होती, डांडिया ही मर गया। तो अब क्या करें, जो है वो सहना पड़ता है। फिर से वापस बाजार की ओर आते हैं। रुपए का डिवेल्यूशन हो रहा है, 55, 60, 65, 75 तक जा चुका, फिर अब वापस 68 पर खड़ा है। एक थ्योरी बोलती है देश की कि और डिवेल्यूएट होना चाहिए, एक थ्योरी कहती है कि नहीं कम होना चाहिए। व्हाट इज योर कॉल ऑन इट? आई थिंक वी शुड नॉट इंटरफेयर, वी शुड लीव द रुपी टू इट्स ओन वैल्यू। मतलब गवर्नमेंट को एक एडिक्वेट रिजर्व्स बना लेने चाहिए। अभी 350 बिलियन है, 400, 450 बिलियन, एंड देन नॉट इंटरफेयर इन द वैल्यूएशन। जापान का आपको मालूम है 1982-84-85 में जापान की वैल्यू थी 375 येन टू द डॉलर, 2014 में वैल्यू थी 75 येन टू द डॉलर। कितना? 375 येन टू द डॉलर, 75 येन हो गए, मतलब 20% रह गई। एंड जैपनीज एक्सपोर्ट्स वर अप। सो आई डोंट एग्री कि कॉन्स्टेंट डिवेल्यूशन ऑफ द करेंसी इज गोइंग टू लीड टू ग्रोथ इन एक्सपोर्ट्स। वॉट इज गोइंग टू लीड टू ग्रोथ इन एक्सपोर्ट्स इज बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर, बेटर लेबर लॉज, बेटर यू नो बेटर, जैसे मोदी जी बोलते हैं ना कि स्मूथ प्रोविजन फॉर बिजनेस। सो आई डोंट एग्री ये डिवेल्यूएल करना चाहिए। ईज ऑफ बिजनेस पर क्या कहना है? और आरबीआई गवर्नर रघुराम राजन, व्हाटएवर टेक्स ही इज टेकिंग ऑन इकोनॉमी, उस पर क्या कहना है? आई थिंक रघुराम राजन इज अ वाइज मैन, राइट? सी ही इज ट्राइंग समथिंग वेरी डिफिकल्ट, एंड इफ ही अचीव्स इट विल बी अ ड्रीम। कि इंडिया में इन्फ्लेशन 4.5% से ज्यादा होना ही नहीं चाहिए, कुछ भी हो जाए 4.5 बजे। मतलब वो साइक्लिकली नहीं बट सिस्टमैटिकली इन्फ्लेशन की बैक ब्रेक करना चाहते हैं। सो आई थिंक व्हाट ही इज ट्राइंग टू डू इज वेरी वेरी गुड, द क्वेश्चन इज वेदर ही विल अचीव इट। बट आई थिंक ही इज अ ट्रेमेंडस गवर्नर, आई थिंक ही इज डूइंग ट्रेमेंडसली गुड फॉर द बैंकिंग सिस्टम। नहीं तो बैंकों की ये बैलेंस शीट 100 साल बाहर नहीं आती थी और अंदर ही अंदर से इकोनॉमी को खा जाती थी। जापान में उन्होंने वही किया, 1990 में तकलीफ हुई, आज तक जापानीज बैंक्स की सच्ची बैलेंस शीट मालूम नहीं है। दैट्स व्हाई जापान डजंट ग्रो मोर देन 2%। और अमेरिका में उन्होंने सब बैंकों की सब बैलेंस शीट 2008 में निकाली। और देखिए इज बीइंग बिजनेस, वो दिल्ली में बोलने से और नीचे आने में टाइम लगेगा। एंड फॉर इज इन डूइंग बिजनेस यू टू चेंज लॉज, स्पेशली लेबर लॉज, एटीट्यूड। तो इट्स अ गुड बिगनिंग। I think even if Modi ji is Prime Minister for 15 years, the ease of doing business will outlive him. मतलब ये process है, धीरे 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 इसमें इसका effect आते जाएगा धीरे धीरे, immediate मतलब इसमें magic wand नहीं एक दिन में हो जाएगा। But it is good that the initiative has been taken from the top. और I think सबसे बड़ी जो government के मैं बोलना चाहती है, मेरे father बोलते थे, वो income tax department में थे, कि corruption got institutionalized after 1970. Because there it started on the top. अब ये हो है कि मेरे को लगता है टॉप में करप्शन इज एज गुड एज निल, विच मेक्स अ वेरी विच टू ट्रिकल डाउन विल टेक टाइम। नो करप्शन ऑन द टॉप, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, चेंज इन मेथड सिस्टम्स, आई थिंक दैट विल चेंज द करप्शन लेवल्स इन दिस कंट्री। बट ऑल दिस इज अ प्रोसेस सर, डोंट गेट एक्साइटेड, इट्स गोइंग टू टेक टाइम। आपने अभी बैंकों के बारे में बोला, एक सवाल या फिर एक चर्चा हमेशा आती है कि जो बैंक्स अपनी बैलेंस शीट डिक्लेयर करती है क्या वो सही में सही बैलेंस शीट होती है? और जो एनपीएस अभी आ रहा है 70,000 करोड़ जो हेल्प करने वाली है गवर्नमेंट, वो टैक्स पेयर्स का पैसा है, क्या वो होना चाहिए? अब वो टैक्स पेयर्स का पैसा है कि, लेकिन बैंक भी आपके और मेरे ही है ना, गवर्नमेंट पैसा आपका और मेरा सबका है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओन करती है, मतलब आप और मैं ही ओन कर रहे हैं ना। तो अभी तक आंखें बंद थी, उसका क्या कर सकते हैं? वी हैव टू रिकैपिटलाइज द बैंक्स, बट दिस प्रोसेस मस्ट बी एनफोर्स्ड। कि मतलब ये कोई पावर प्लांट है उसको बेचो, कोई पावर प्लांट है उसमें 2,000 करोड़ की इक्विटी रखी, 8,000 करोड़ के लोन है,
वो 7,000 करोड़ में बिकता है, उसको बेचो और बैंक को 1,000 का राइट ऑफ करो, 2,000 की इक्विटी राइट ऑफ करो और आगे चलो। मतलब वी कैनॉट लेट दिस रॉट कंटिन्यू। और ऐसा नहीं है कि इस देश में ये प्रॉब्लम हुई है, अमेरिका में हुई है, स्वीडन में हुई है, हर जगह हुई है। बट द गोल्डन थिंग इज, मेरे को लगता है दिस मैटर विल गेट सॉल्व इन द नेक्स्ट 12 to 15 months, और उसके बाद ये बैंकों में प्रॉब्लम कभी नहीं आई। ये पूरा जो कल्चर था ना कि प्रोजेक्ट की कॉस्ट बढ़ाओ, खुद के घर से कुछ पैसा मत लगाओ, सब बैंकों के भरोसे, ये कल्चर ही डेड हो जाएगा। तो बोलते हैं ना कि वह एक कैंसर का पेशेंट है, उसको बहुत पेनफुल इंजेक्शन देते हैं, उसके साइड इफेक्ट बहुत होते हैं, लेकिन वो ठीक हो जाएगा उसके बाद। तो अभी सब जो बैंकों में रहा वो वही हो रहा है, अभी तो पेन बहुत है लेकिन ठीक हो जाएगी बैंक। सर इसी को आगे लेते जाते हुए, जितनी पिटाई बैंकिंग स्टॉक्स में हुई है अभी और जो वैल्यूएशंस अभी है, स्पेशली यहाँ पे जितने निवेशक है सबके पास स्टेट बैंक तो जरूर होता है, और जब स्टेट बैंक ही इतना आधा हो जाए, आई मीन एंड एज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द बैंकिंग सेक्टर, और उसके बाद आपने अभी जो कहा कि दिस ऑल कैंसर इज कमिंग आउट, सो शुड वी स्टार्ट लुकिंग एट द बैंकिंग सेक्टर इन स्पेसिफिक? वेल इट डिपेंड्स ऑन द स्पेसिफिक बैंक, बट आई वुड लाइक टू वेट, बिकॉज स्टेट बैंक में 240 में लगता था कितना कटेगा, 200 में लगता था कितना कटेगा, 180 में लगता था कितना कटेगा, तो पूरी सच बाहर आने दीजिए ना, अपन 180 में नहीं 220 में लेंगे। स्टेट बैंक जब ठीक तरीके से चला जाएगा, बैड डेट्स की प्रॉब्लम खत्म होगी, तो स्टेट बैंक का भाव 400 रहेगा कि 600 यही पूछेंगे ना, तो अपन 180 में लेगी 240 में ले क्या फर्क पड़ने वाला है? लेट इट बी मोर क्लियर, दैट्स व्हाट माय पर्सनल स्ट्रेटजी एटलीस्ट इज। मैं अभी कोई बैंक बैंक के शेयर का हाथ नहीं लगाऊंगा, मैं ठहरूंगा। बैंक एक थ्योरी बोलती है कि सारी पीएसयूज का प्राइवेटाइजेशन होना चाहिए। प्लीज कल नहीं, आज नहीं, अभी नहीं, अब भी को नो, बिकॉज इज इट द गवर्नमेंट्स बिजनेस टू बी इन बिजनेस, दैट इज वन पॉलिसी ऑफ दिस बीजेपी गवर्नमेंट विच आई। एयर इंडिया को अपने 40-50 हजार करोड़ रुपया दे दी, फिर भी नुकसान है। मतलब नुकसान, ये तो कोई ससुर जी बैठे हैं, कोई ससुर भी कैसे होगा 40 हजार करोड़ के बाद तो बोलेगा जवाई बस कर। और क्या होगा आपको बताओ, आप देखिए बात बताता हूं आपको। आपने प्राइवेटाइज किया टेलीकॉम, MTNL BSNL का विकेट गया। आपने प्राइवेटाइज किया एयरलाइंस, एयर इंडिया का विकेट गया। अभी बेल की तैयारी हो रही है। सो वन बाय वन एसेंशियली द PSUs आर ऑल इनएफिशिएंट एक्सेप्ट एरिया मोनोपोलीज। उनको आपने मोनोपोली दे दी तो कोल इंडिया को मजा है, उनको फ्री मिला है सब। सो द क्वेश्चन इज दैट इज इट द बिजनेस ऑफ गवर्नमेंट टू बी इन बिजनेस। और मुझे कभी कभी अचंभा होता है कि बीजेपी जैसी राइटिस्ट पार्टीज को 342 सीट्स इन पार्लियामेंट रख के, और उसमें राज्यसभा का कोई हाथ नहीं है, ऑल फाइनेंस बिल्स, कि गवर्नमेंट को भी पब्लिक सेक्टर बेचना नहीं है। मतलब इज इट द गवर्नमेंट्स बिजनेस टू रन बिजनेस? होटल चलाएंगे, एयरलाइन चलाएंगे, व्हाई एंड व्हाट इज द एफिशिएंसी? कि पेट्रोल बेचेंगे, सबसे बड़े मोनोपोलिस्ट है HPCLCL, BPCL, IOC, ऑयल इंडिया। इंडिया का 100% ऑयल बेचते हैं और रोज बैठ के भाव डिसाइड करते हैं, और कॉम्पिटिशन कमीशन सो रही है। सर हिंदुस्तान में कॉम्पिटिशन कमीशन बनाया है ना कि मोनोपोलिस नहीं होने चाहिए, ये चारों मिलकर भाव बनाते हैं। हाउ इज दैट पॉसिबल? सो मैडम आई थिंक आई मेड सम ऑफ द बिगेस्ट वेल्थ ऑफ माई लाइफ इन पब्लिक सेक्टर स्टॉक्स। मैंने 18 रुपए में लिया था भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, 1200 में बेचा था 2007। 30 रुपए में बेमेल लेके 1200 में बेचा था, वो शिपिंग कॉर्पोरेशन 20 रुपए में लेके 200 में बेचा था। बट अभी ये सब में बाबा PSU भगवान बचाए। क्या करते थे पहले MTNL था खाली ना, हम लोग शेयर बाजार के अर्ली वो हुआ ना, क्या बोलते हैं प्राइवेटाइज स्टॉक एक्सचेंज, कंप्यूटर में चालू हुआ तो MTNL की लैंडलाइन आती थी, बाजार का टाइम पे आके लाइन खराब करते हुए। वो बिहार का भैया है,
सेठ 1000 रुपया दोने तो लाइन नहीं चालू कर दूंगा, ये हालत थी। सो डोंट माइंड, आई एम अ मैन ऑफ एक्सट्रीम व्यूज एंड एक्सट्रीमली कैपिटलिस्ट इन माई थिंकिंग। I thought MTNL was such a large monopoly and Bombay and Delhi and such large assets. अब क्यों दुखी दुख भरी कहानी याद दिलाता है? सर एक इन्वेस्टमेंट साइकिल नाम की चीज होती है, हम अक्सर मार्केट में सुनते हैं, लेकिन पिछले 2-3 क्वार्टर्स हो रहे, जब भी क्वार्टरली रिजल्ट आते तो लगता है अगला क्वार्टर अच्छा होगा, अगला क्वार्टर अच्छा होगा, लेकिन हर एक चीज फिर दुख भरी कहानी रिपीट हो जाती है। तो उसकी कहानी ये है कि नाउ डोंट बिलीव प्रोजेक्शंस एंड डोंट बिलीव प्रेडिक्शंस। आप समझे ना कि मैं रेखा को बोलूंगा आज मैं सिगरेट नहीं पीऊंगा, कल नहीं पीऊंगा, तो रेखा 10 दिन के बाद बोलती है आप जिस दिन नहीं पियोगे उस दिन नेक्स्ट डे बोल लो। सो क्वेश्चन इज दैट लेट अस नॉट बिलीव प्रेडिक्शंस, बट आई बिलीव पहले 14 में थोड़ा एक्सपेंशन होने वाला था तो 15 को कर दिया, 15 का 16 कर दिया, अभी 16 का 17 करते हैं, लेकिन मुझे लगता है 17 में थोड़ा ग्रो इंप्रूवमेंट तो आना चाहिए अर्निंग्स में। एंड नोबडी एंटिसिपेट दिस काइंड ऑफ कमोडिटी साइकिल। दमानी सर एविएशन पर बहुत ज्यादा बुलिश थे, कौन से सेक्टर्स पर आप बुलिश हैं, हाउ टू लुक एट सेक्टर्स? देखो क्या है शिवानी, ये बुफे है, यहाँ बहुत सारी डिशेज है, और ऐसा भी है कि ये स्टार्टर है, ये सूप है, ये रोटियां है, ये डेजर्ट है, ये सब ट्रैक्टर है, जो पसंद है वो खाओ, ज्यादा मत खा लेना, बेअजमी हो जाएगी, क्योंकि सेक्टर तो क्या है, अब इंडेक्स लो ना बेस्ट है, तेजी लगती है। हिंदुस्तान में अभी क्या बोलूं, यू नो आई डोंट वांट टू टॉक पब्लिकली, क्योंकि मैंने आपको बोला आज मैं लेक्चर दे दूंगा, कल मैं जाऊंगा, मैं तो और कुछ कर दूंगा, सेबी पहले केस ठुकेगी मेरे ऊपर कि यू गिव एडवोकेट पब्लिकली दैट यू शुड बाय एंड 1 मंथ लेटर यू सोल्ड योर शेयर्स, राइट? सिक्स बात यह कुछ चेंज हो जाएगा तो मैं तो नहीं आऊंगा ना, फोन नहीं करूंगा, ए शिवानी देख मैंने बोला वो लेने के लिए बेच रहा हूं मैं, तो बेच दे जरा, करने वाला नहीं हूं। बट इन जनरल आई फील सी द सेक्टर विच आई फार्मा विल डू वेल, आई थिंक आई ऑल्सो फील इफ यू कैन फाइंड गुड स्टॉक्स इन इंफ्रास्ट्रक्चर एंड देर आर वेरी वेरी फ्यू गुड स्टॉक्स दे विल डू वेल। मैन्युफैक्चरिंग में भी सर्टन कंपनीज शुड डू वेल, और तो क्या बोलूं, ये सब तो लियो फिर कैपिटल गुड्स। आई थिंक आई विल स्टिल टेक टाइम, इट डिपेंड्स, यू नो कैपिटल गुड्स इज अ वेरी वास्ट एरिया, पर मेरे को लगता है इंडिया का कैपिटल इन्वेस्टमेंट साइकिल रियली रिवाइव होने के लिए अभी भी 1.5-2 साल लगेगा, और पहले ये बैंकों का लफड़ा खत्म होना पड़ेगा, और गवर्नमेंट ने जो नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड बनाया है और तरीके इन्वेस्टमेंट के लिए लाने पड़ेंगे। आज प्रॉब्लम क्या है कि सीमेंट का कैपेसिटाइजेशन 70% है, उसमें 50 मिलियन टन कैपेसिटी में साले बैंकों का पैसा नहीं दिया, वो सब कैपेसिटी बिकने को आएगी तो नई कैपेसिटी लगाए कौन? So I think it will take time. E-commerce पर आपका एक statement बहुत ज़्यादा चर्चा में था पिछले कुछ दिनों में, E-commerce पर क्या कहना? Well, E-commerce growth will be more than projected, but who will be profitable I don't know. And how the path to profitability? और ये तो Air India के ससुर तो छोड़ो, इनके तो ससुर और ही अलग है। बोला चेक लिखते ही जाते हैं, वो तो अभी अंडे का भाव 1 रुपया है, आप अंडा 80 पैसे में बेचना चालू कर दोगे तो आपके तो अंडे बिकते जाएंगे ना, और वो बोले 80 में बिके, मेरे को ज्यादा अंडे बेचने, 75 पैसे में और बिकेगा, चलो मैं 75 पैसे में बेचता हूँ। सो देर इज नो इकोनॉमिक सेंस। सेकेंड थिंग इज सी देर पार्ट टू द आप देखेंगे इन द लास्ट 50 ईयर्स की हिस्ट्री में तो 2 सबसे बड़े रिटेलर जो हुए वो जारा और वॉलमार्ट, बट दे आर नॉट बिल्ट with the investors money, they are built with the money of the profits of that business. Na to nafa aur investment kab tak gaon aise lagati jayega? So I think be aware, stay away. Jisne kamaya usko bolo good luck, we don't have to go to every party. Sir, इसी टॉपिक को स्पेसिफिकली आपका स्टेटमेंट जो शिवानी ने रेफर किया वॉज
कि यू विल अभी फ्लिपकार्ट इफ इट्स एट 15 बिलियन यू विल बी इंटरेस्टेड इफ इट इज 1 मिलियन सो आपने 50 आई मीन समथिंग लाइक दैट माय आई सेड इफ आई हैड अपीयर्ड इन अ पब्लिक मीटिंग विद सचिन बंसल यस तो मैंने बेचारे को बहुत सुनाया ये सब कुछ होने वाला नहीं है तो घबरा गया था बोला सचिन तू 100 मिलियन का वैल्यूएशन में आता था शायद मैं लगाता था 100 तो इधर वैल्यूएशन नहीं है पार्ट टू प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है अभी ससुर जी कितने दिन तक पैसा देंगे वो मालूम नहीं है सो देयरफॉर एवरीथिंग इज अनसर्टेन मैं नहीं बोलता हूँ कल वैल्यूएशन 30 बिलियन हो सकता है बट एज सर्कमस्टेंसेस स्टैंड आई डोंट वांट टू टेक द रिस्क सो सर इसका कोलैटरल डैमेज क्या होगा इफ द स्टार्टअप बबल बर्स्ट्स एंड इफ द I mean, is there, you have said it's a bubble. If it bursts, what will happen to the other stocks and listed stocks? Listed stock, listed stock को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा. इसमें मुझे लगता है सबसे बड़ी तो emotional damage होगी. क्योंकि आज हिंदुस्तान में 40-50 हजार, 25-27-28 साल के लड़का लड़की जो अपने cause में believe करते हैं, उनकी इतनी emotions involved है. जैसे बंद बहुत कम के बंद हो रही हैं, तो they will realize when they come to terms. कि भाई ये नहीं है फंडिंग नहीं है आप समझे ना इमोशनली दे विल गेट सच अ बिग सेटबैक और भाई साहब इनोवेशन डजंट कम इन महिंद्रा एंड महिंद्रा एंड टाटा एंड रिलायंस जब वो स्टार्टअप चालू करते हैं आपको खेल खत्म हो गया है और ये स्टार्टअप्स में क्या मतलब आपकी डेली लाइफ में स्टार्टअप्स का क्या फर्क पड़ा है मैं पूछना चाहता हूँ कुछ फर्क पड़ा है कि मे बी वो मोबाइल फोन 40,000 का 39,000 में हो सकता है या आपको कोई प्रोडक्ट चाहिए फ्लिपकार्ट में अपना टिल्ट मारो और खुश रहो 6 दिन की मैंने खरीदा है जब आए तो बोले भगा दो मेरे को नहीं चाहिए 6 दिन खुश तो हो सकता हूँ और क्या फर्क पड़ा है तो मेरा लगता है कि स्टार्टअप इज वन बिग आई डोंट बिलीव इट इट्स व्हाट इज गोइंग टू मेक अरे यू नो बिग डिफरेंस टू इंडियाज इकोनॉमिक ग्रोथ और बी वेरी इम्पोर्टेंट इनोवेशन इन इंडिया इंडिया में स्टार्टअप्स का दौर चल रहा है लेकिन चाइना के क्राइसिस है यूरोप की अलग कहानी है अमेरिका कुछ और चाइना में कोई क्राइसिस नहीं है आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाट इज द क्राइसिस इन चाइना जो ग्रोथ 10% था वो 9% वो 8% वो 7% होना ही था एक दिन बट 60% ग्रोथ कम है चाइना में रिटेल ग्रोथ इज 11% ईयर रोड बना रहे हैं आप लोग हांगकांग गए हांगकांग से मकाओ अरे सुपर फास्ट फेरी में 1 घंटा लगता है रोड बना रहे हैं हांगकांग टू मकाओ 6 महीने में चालू हो जाएगी तो ये सब चाइना क्राइसिस आई थिंक देयर इज नो क्राइसिस इन चाइना हाँ देयर इज क्राइसिस इन सर्टेन इंडस्ट्रीज वेयर देयर इज ओवर कैपेसिटी तो मेरे को नहीं लगता इसीलिए आप जो देख रहे हो ना कि पूरे दुनिया के बाजार लास्ट 4-5 दिन में स्टेबिलाईज हुए तो बड़े हवे में कि चाइना ये हो जाएगा चाइना ने तो डीवैल्यू ही नहीं किया आपको मालूम है 5 साल पहले द वैल्यू ऑफ द युआन टू द रुपी वाज 6.5 रुपीज राइट टुडे इट इज 10 रुपीज 50 पैसे हाउ मच द रुपी इज डेप्रिशिएट अगेंस्ट द युआन सो चाइना हैज नॉट डन इज डन अ माइनर डेप्रिसिएशन सो आई पर्सन आई कैन बी रॉन्ग आई पर्सन बिलीव चाइना में ऐसा कोई क्राइसिस और कोई यूरोप में तो पहले से ही प्रॉब्लम है अमेरिका में कोई क्राइसिस नहीं है अब न्यूयॉर्क जाओ ऐसा लगता है कि आप बूमिंग इंडियन इकोनॉमी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा वेल इंडियन इकोनॉमी को फर्क पड़ेगा ही एक तो देखिए अपने एक्सपोर्ट्स इसलिए कम हो रहे हैं क्योंकि लॉट ऑफ जो पेट्रोल था वो पेट्रोल आता था $80 बैरल में ज्यादा था $85 बैरल में प्रोसेस होके अब आता है $30 में और जाता है $32 में सो प्राइसेस ऑफ लॉट ऑफ कमोडिटीज हैव कम डाउन एंड इंडिया इज अफेक्टेड बट द इफेक्ट इज नॉट एज सीवियर एज पीपल आर मेकिंग इट आउट टू बी और द वर्ल्ड वाइड द IMF इज प्रेडिक्टिंग दैट द वर्ल्ड विल ग्रो हायर दिस ईयर देन लास्ट ईयर सर ये जो आपने कहा कि वैल्यूएशन आपने द ऑयल प्राइसेस 30-32 वाला एग्जांपल दिया will it mean we are generally moving towards a lower inflation regime and if that is going to happen should we expect the kind of returns which Sensex has delivered 17-18 expectation sahi rahega going forward ki we should come to inflation plus 4-5 real nahi mere ko lagta hai sense if say I think I am hopeful
That's why next decade India should grow at least 8.5%, real. If we grow 8.5%, I think India may 5-5.5% inflation rahega. So 14% ho gaya. And profit growth in India should be 1.5 times. 1.4 to 1.5 times. So mere ko lagta hai ki Sensex aur Nifty ne 2003 to 2008 ek bahut disproportionate return diya. Phir 2008 mein 6300 hoke aaj 2016 mein bhi to jabhi bhi ye global ye growth ka phase aayega real saal bhar baad do saal baad to for 5 6 years I think you will get very good return like 2003 to 2008 aur ek dusra indicator hota hai percentage of corporate profits to GDP. I don't know whether you understand that if you take the profit of all companies of India, how much it is as percentage of GDP? It went from some 5% to 8.5%, 5% in 2003 to 8.5% in 2008. And now it's back to 4.9%. So, wo bhi badhega. So, bhaiya, isiliye bolte hai, teji aayegi, teji mein sabka bolbala, mandi mein sabka muh kala. So, teji aayegi, so things will be far more bullish than what we can imagine. Aayegi jab. Far more bullish than what we can imagine today. Sir, abhi jo filhal to hum mandi mein hai, I mean, technically people will be varying on the definition. Aapke view mein jo hona tha wo ho gaya ki aur dukh bacha hai? Valuations wise, have we compressed enough or ek panic selling or something is there? Ye do uncertain events hai. And which I think in my judgment will be in favor of India. One is we should have a good monsoon. Abhi tak Hindustan mein aisa hua nahi hai ki teen consecutive monsoon achhe nahi the. And the last monsoon was really bad. Right? Dusra internationally koi cheez unpleasant nahi honi chahiye. Which is in my opinion nahi hogi. And I go by my opinions, I reserve the right to be wrong. To wo to nahi hoga to mere ko lagta apna jo ye 6830-40 abhi hua tha, it's a bottom. Aur mere ko lagta hai short run mein bhi 7,500-7,700 तक बाजार शायद खेलेगा 7,000 to 7,500 सेवन बेस बनाएगा समय बिताएगा फिर निकलेगा. एक आपने अभी प्रॉफिट टू जीडीपी का रेशियो का जिक्र किया, मार्केट कैप टू जीडीपी भी बहुत लोग फॉलो करते हैं, डू यू फॉलो? वेल, इट इज एन इंडिकेटर एट द मोमेंट, इट्स 0.6, 0.7, इट हैड गॉन टू 1, सो एट मार्केट हैज रिबाउंडेड फ्रॉम दीज लेवल्स जनरली. मतलब 1.1.2 पे टॉप होता है, 0.6, 0.7 पे बॉटम बनता है. एक की आने वाले जब ये जो मंदी का दौर चल रहा है, एम कैप टू जीडीपी, प्रॉफिट टू जीडीपी, मार्केट अभी और नीचे कितना आएगा? बात ऐसी है कि रेखा को फोन नहीं करो, लेट आओ तो मालूम है डांट पड़ने वाली है. अब डांट कितनी पड़ेगी वो तो रेखा के मूड पे है. तो अभी हम डायरेक्शन बता सकते हैं, अभी कितना बढ़ेगा ना कितना घटेगा तो मैं भगवान ही होता था. Here I must interrupt one thing, कि सर की कंपनी का नाम रेयर एंटरप्राइजेस है, हम सबको पता है. इट इज वेरी रेयर कि राकेश झुंझुनवाला सर कम्स टू नागपुर, पर आज सर और मैडम दोनों नागपुर में आए हैं. सो रेयर एंटरप्राइजेस के राकेश और रेखा दोनों यहाँ पे है. सो सर, टॉकिंग ऑफ वेरियस सेक्टर्स, आपने जब भी ये मंदी खत्म होगी, जब भी ये तेजी होगी, विच आर द सेक्टर्स विच यू फील विल लीड? बिकॉज आपने पहले कहा था कि पुराने रैली के सेक्टर्स कभी वापस लीड नहीं करेंगे. सो कौन से सेक्टर्स हैं जिसमें निवेशकों ने ध्यान देना चाहिए? सब चीज बढ़ेगी. इनिशियल बुल मार्केट में गधा ना घोड़ा, आपको लगता है अभी बाजार में एकदम तेजी होने वाली है तो इना मीना माइना मो. म्यूचुअल फंड में डालो 5% इना मीना महीना मो करो, ले लो, ज्यादा रिसर्च मत करो. ऐसा बहुत सेक्टर्स बोलना बहुत मुश्किल है. एक्चुअली ना मोर देन सेक्टर्स में वो लगता है कंपनीज में प्ले अ वेरी बिग रोल. सो मैं कोई कंपनी का नाम सर आप नाम नहीं इसीलिए सेक्टर्स नहीं, वो सेक्टर एवरीथिंग इज गोइंग टू बेनिफिट. लुक फॉर गुड कंपनीज, दैट इज अ ट्रू, एंड लुक फॉर कैरेक्टर ऑफ द प्रमोटर्स, दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. How to look good company? पहले काम करता हूँ, मैं यहाँ आके तेरा क्लास लेता हूँ एक बार. आइए. That's a very big, you know, topic. Really to answer it is. माइक पर बोल दी थी यही. It's a very very difficult topic. मैं भी ढूंढता हूँ रोज. लोग मुझे समझते हैं नया टाइटन चाहिए. मैं बोलता ढूंढ रहा हूँ, मैं भी मिलेगा तो फोन करता हूँ.
look at so many things. Opportunity. I mean, I say, क्या होता है? Look at the opportunity for a company. Opportunity मतलब आज कोई होटल, आज कोई नागपुर में 5-star होटल बनाए और बॉम्बे में 5-star होटल बनाए. तो बॉम्बे में तो 5-star होटल की डिमांड बहुत ज्यादा रहने वाली है. Right? So what is, जैसे कॉलगेट है, what is the aggregate possibility of demand for Colgate toothpaste? How is it linked? India prosper करती है. तो आदमी जैसा पैसा कमाता है सबसे पहले टूथपेस्ट अच्छा यूज करते हैं. तो how many people are good, get above the poverty line every year? So we look at demand. You know, Infosys would not have been Infosys if the internet had not come. But nobody knew about the internet. But that is what led the, it led for the demand and consequently for the opportunity of Infosys services went through the roof. Then in a comp, in a capitalist society, you look at competitive ability. भाई किसको capital का strength है, किसको brand का strength है, किसको marketing का strength है, किसको manufacturing का strength है, किसको technology का strength है. So company must have some strength. And then I call ghee, cash कितना generate करती है, debtor कितने दिन के, creditor कितने दिन के हैं, capital investment कितना करना पड़ता है for sales. And then I look at, look most important character of management. Very difficult to judge. And most important is what you buy, but more important is at what price you buy. You can buy any junk at any price. मैंने 2 रुपए में शेयर लेकर 8 रुपए में बेचे. मैंने यूनाइटेड स्पिरिट्स 40 रुपए में लिया था. सब बोले चोर है, विजय मान लिया तो कुछ नहीं कमाएगा. आज वो 2400 वो शेयर का भाव पड़ता है कुछ 24,000 इन 17 ईयर्स. तो यू, इट्स इम्पोर्टेंट वॉट यू बाय, इट्स मोर इम्पोर्टेंट वॉट प्राइस यू बाय. That's a very short summary I can give. I don't want to talk. सर आपने अभी जो बात किया उसमें आपने कोलगेट का नाम ले लिया, तो सर an example. हाँ सर, तो इसी के आगे जाते हुए, how will Patanjali affect the FMCG sector, which is a big news? Well, that's a very big question mark, and I'm very happy that somebody with an Indian product, unique marketing, very low ad spends, very low overheads, is, you know, attacking the multinationals who are worldwide leaders. Only thing, I have one fear in Patanjali. See, I'm most fearful and most alert when person is very, very successful. वो कंपनी का, अरे कंपनी की एबिटा रेशियो 30% होती है ना, मैं बहुत कह रहा हूँ, बोले 30% देता कौन है, कोई कोई को, क्यों देता है? तो यू नो पतंजलि में ग्रो टू फास्ट, एंड ग्रोइंग टू फास्ट में मेक अननेसेसरी मिस्टेक्स. सो व्हाट इज इम्पोर्टेंट इज पतंजलि मस्ट मेक प्लान्ड ग्रोथ. ही इज गोइंग टू इफेक्ट ऑल द मल्टीनेशनल्स बिकॉज इज कॉम्पिटेटिव, एंड वी आर लार्ज, लॉट ऑफ अस वॉन्ट टू यूज इंडियन प्रोडक्ट्स. उसका घी बहुत पॉपुलर हो गया है और सब समझते हैं कि योगा सिखाता है तो उसकी हर प्रोडक्ट हेल्दी है. एक्चुअली बोले घी भी हेल्दी है, ये तो योगा वाले का है. आपने कहा कि कब खरीदना और कब बेचना इम्पोर्टेंट होता है. हर्षद मेहता के समय पर हाउ यू टैकल द मार्केट? अरे वेल, मैं जिंदगी का सबसे बड़ा पैसा कमाया शेयर बेच के. बोले मैंने वो जमाने में एटलीस्ट मंदी में 30-35 करोड़ रुपया कमाया होगा, बेच बेच के, बिकॉज वी न्यू इट वॉज फ्रॉड मनी. और पहले बेचा फिर काटा, बिकॉज यू नो इतना पैसा है, और वैल्यूएशन वॉज अनबिलीवेबल. मतलब आप समझेंगे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की NAV ओपन क्लोज एंडेड फंड लिस्टेड 52 रुपया, लिस्टेड प्राइस 160, हमने शॉर्ट मार दिया नेक्स्ट डे 240. तो मैंने तो क्या किया, मेरा पोर्टफोलियो था समझो 40 करोड़ का, मैं बोला 40 करोड़ का शेयर बेच दो कुछ भी स्टेट बैंक ये, और समझो वो 40 का 50 हो तो अपन 10 करोड़ का शेयर बेचो और हवालन करो. यू अंडरस्टैंड? बिकॉज इफ द मार्केट गोज अप माय पोर्टफोलियो विल गो अप. सो व्हाट आई डू इज दैट आई सेल शेयर्स वर्थ से 10 रुपीज. इफ द मार्केट गोज अप दैट 10 becomes 12, माय पोर्टफोलियो ऑल्सो बिकम्स 12. So I sell 12 and I sell 12 too and pay the difference. Aur jab ghatna chalu hua to humne to bola bhai we really and because 100 rupaye mein liya tha mere dost ne SEC, 100 rupaye mein uske under 3 saal pehle uski right issue under subscribe hui thi aur usne wo SEC 10,100 rupaye mein becha.
वो 100 रुपए वाला ACC, ऐसा क्या ACC सोना बनाती थी। वो एक मेरा दोस्त था, मैंने बोला दोस्त मैं तो टाटा टी के शेयर ले लिए, बहुत घबराहट लगता है, फंडामेंटली तो 80 का पी है। बोले राकेश सब फंडा का मेंटल है, क्या बात करे आप, समझे ना। सो आई बिकॉज सी वी हैव टू सी द मार्केट विद रियलिटी, वी डोंट हैव टू ज्वाइन एवरी पार्टी। कि कोई लोग कैसे बिलीव करते हैं, आपको भी आके बोलता है अरशद भाई ले छे तुम्हें भी लो 3200 में, बोलता है वो आप 3600 तक नहीं लेते हो, आप 3800 में लेते हो बहुत 4400 आप दो दोस्त को बोलते हो ए सूचे ले ले ACC, अरशद भाई बोले 5000। बट यू हैव टू सी व्हाट द रियलिटी इज नो, मार्केट अल्टीमेटली गॉन रियलिटी। वही हिमाचल ग्लोबल, अभी गोल्डमैन सैक्स जैसे 3000-4000 में बाई रिपोर्ट निकलते। सो यू हैव टू डिस्टिंग्विश बिटवीन द व्हीट एंड द शेफ। सर आपने अभी शॉर्टिंग की बात करी, शुड वी गो इन फॉर दैट? आई मीन वेल आई एडवाइज नन ऑफ यू ऑल टू ट्रेड। मैं बोलता हूँ 10 लाख आते हैं ट्रेड करने को, 9,99,000 आपको बोलते हैं कि हमने कमाया, 1,000 बोलते हैं हम खोए, 9,98,900 झूठ बोल रहे हैं, सब खोते हैं। तो मैं आपको बोलता हूँ ट्रेड मत करो, और आप बोलेंगे आप तो मंच पे बैठे हो खुद सट्टे में कमाया, हमको बोलते नहीं करो। मैं बोले पिताजी विस्की पीते थे हमको मना करते थे, तो इसलिए क्या है कि दैट ट्रेडिंग इज नॉट गुड फॉर हेल्थ। भाई साहब सब कमाए हिंदुस्तान में, सबको धन हो, मेरी तो रोज प्रार्थना रहती, बट सच्चाई, और ये सच्चाई हमने देखी आंखों से, किसको आपने कोई बेट, किसको मेरे फ्रेंड के बेटे से दुश्मनी निकालनी है तो उसको मैं बुला लूंगा शेयर बाजार में सट्टा करने को। संक्षिप्त में अगर नए निवेशकों को कुछ आप सजेस्ट करना चाहे कि मार्केट में आते वक्त ये चीजें करिए ये चीजें ना करिए, तो आप व्हाट वुड यू? फर्स्ट थिंग इज बिलीव मार्केट इज सुप्रीम, ऑलवेज बिलीव मार्केट इज सुप्रीम। बाजार भगवान है, हम कतरदान है, भगवान और भाव भगवान है, बाजार और भाव भगवान है, हम कतरदान है। अदरवाइज इफ यू डोंट बिलीव दैट यू विल नेवर बी हम्बल इनफ टू एडमिट योर मिस्टेक, एंड इफ यू डोंट एडमिट योर मिस्टेक यू विल नेवर लर्न फ्रॉम इट, एंड इफ यू डोंट लर्न फ्रॉम योर मिस्टेक्स यू विल नेवर लर्न। सेकेंड थिंग आई थिंक इज दैट रीड, ऑब्जर्व, डोंट बी क्लोन ऑफ एनीबडी, हैव योर ओन ओपिनियन, have it after giving due consideration. If you want to invest or trade, know what to stake and know when to take a loss. ये पिताजी का पैसा ना ससुर जी का पैसा के भरोसे कभी कुछ करने का नहीं, और तो क्या बोलूं, और सबसे बड़ी उसकी ब्लेसिंग मांगने का, उसका हाथ आ गया, इसका मतलब ये नहीं कि बैठे रहो भगवान मेरे को धन दे, मेहनत करो, सही काम करो, राइट, बट ऑलवेज आस्क फॉर हिज ग्रेस एंड ब्लेसिंग्स। सॉरी आई एम साउंडिंग लाइक अ प्रोफेसर, बट दैट्स व्हाट लाइफ इज। इसके पश्चात हम लोग पब्लिक में से सवाल लेंगे, वॉलंटियर्स है जो अपने हाथ उठाइए, वॉलंटियर्स आप तक पहुंचेंगे। इसके पहले कि हम पब्लिक से सवाल ले, दो सूचनाएं देनी थी। मनीबी इंस्टीट्यूट निशुल्क कार्यशाला चलाता है, जो भी लोग स्टॉक मार्केट के बारे में, मतलब राकेश भाई के सामने ये बोलना कि स्टॉक मार्केट के बारे में सीखना है और हम सिखाएंगे, लेकिन फिर भी स्टॉक मार्केट के बारे में थोड़ी सी चर्चा जरूर करेंगे। निःशुल्क कार्यशाला 5 दिन की मनीबी चलाता है, जो लोग अपना नाम लिखाना चाहते हैं काउंटर पर लिखाइए, ये कम्प्लीटली निःशुल्क है, 2 बैचेस फुल हो चुकी है, अगली बैचेस के बारे में आपको हमारी तरफ से हम लोग इख्तला कर देंगे। और 29 फरवरी को जब बजट आएगा तो बजट का एकमात्र सेशन जो पूरे साल भरे में मनीबी इंस्टीट्यूट शुल्क लेकर करता है, उसकी 100 रुपये टिकट है। बजट आने के बाद सिर्फ बजट कैसे पढ़े, मतलब बजट में क्या सस्ता हुआ क्या महंगा हुआ, इस पर चर्चा करते हैं, लेकिन इसके आगे भी बजट क्या होता है उस पर हम लोग गौर करेंगे। काउंटर पर टिकट्स है, वो भी आप खरीद सकते हैं। इसके बाद सवाल, थैंक यू सोले सर, तुम्हें वेळ काढून आलात, खूब खूब आभार। प्रश्न हाथ वर करा, प्रश्न घेते, फर्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम दिवाली सर। वेलकम टू नागपुर, फर्स्ट ऑफ ऑल माय सेल्फ अखिल अग्रवाल,
सर आपके हिसाब से 2019 में एनडीए गवर्नमेंट का टेन्योर खत्म हो रहा है, तो आपके एक्सपीरियंस के हिसाब से आप सेंसेस को कहाँ देखना चाहोगे, कितने पॉइंट पर देखना चाहोगे? बोलते हैं ना, विशेस वर हॉर्सेस, बेगर्स वुड बी राइडर्स। तो मेरे को क्या है, होना चाहिए 35,000-40,000, मैं तो चाहूँ 50,000 होना चाहिए, लेकिन मेरे चाहने से क्या होगा यार, ये चाहने से नहीं होता है। तू चाहेगा अश्वे राय से शादी कर दूँ तो हो जाएगी क्या? अगला सवाल इस तरफ से। हेलो सर, मेरा नाम नीरजा कार्तिक है, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, और आज मैं अपने कम से कम 70-80 स्टूडेंट्स के साथ यहाँ बैठी हूँ जिनको मैं पढ़ाती हूँ। मेरा सवाल है कि क्या आपका जो फॉर्मल एजुकेशन है, ये प्योरली इनके लिए है, कि आपके फॉर्मल एजुकेशन ने क्या आपकी मदद करी? डज इट हेल्प? शुड आई ट्रस्ट समबडी हु हैज लाइक यू सेड अ प्रोफेशनल? योर नेम इज नीरजा ना? यस सर। See Nirja, first of all, I want to tell you, we are all shattered accountants. Because we are shattered by the time we are chartered. Yes, I agree. Second thing I tell you, my formal education has really helped me. See, I'll tell you, I told you about Madhu Dhanvate's budget, I'll give an example. You know, people started talking all crap. How do you judge it? They said the center will levy a tax on private education. Which means that if my son goes to cathedral school in Bombay, I will be made to pay a tax of say 20 more rupees a month, right? Now, if you are educated and you know in chartered accountancy, you study law. Under the constitution, education is a state subject. The center cannot levy tax on it, at least on schools, right? Do you think a minority government is going to amend the constitution to get 25 crores of revenue? Which means people are talking out of their hat. Right? When people are talking out of the hat, bearish means sooner or later there will be bullishness. When you're talking out of the hat about bullishness, you know, sooner or later there will be bearishness. So, having the knowledge that education is a state subject allows me to judge that people are talking bullshit. So, I think, at least for me, my formal education has really helped me, and more than the judgment of markets, it has helped give me a personality. It has given me the gift of the gab. I can go in a public gathering and talk. So I think a formal education is extremely important. Second, also it is extremely important for security. Just as my father explained to me that today, if you are not succeed in the markets, you can get a job. So if you have a formal education, right, you can try for 4 years, 5 years, 7 years. You have something to fall back on. एक और सवाल सर, ये पर्सनली एंड अनदर थिंग, थर्ड थिंग आई फील इज दैट सी फॉर्मल एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, इवन इफ डज नॉट हेल्प यू ऑन मनी, बट इट बिकॉज इट गिव्स यू अ पर्सनालिटी, एंड दैट इज व्हाट इज, यू नो, व्हेन यू गो टू अ गैदरिंग, व्हेन यू मीट पीपल, व्हाट इज एजुकेशन? इट इज द एबिलिटी टू अंडरस्टैंड, द एबिलिटी टू, द नेसेसिटी टू बी सिविल, टू इम्बाइब नॉलेज. सो आई थिंक एजुकेशन इज इंपॉर्टेंट. वहां पीछे तीसरा सवाल. गुड इवनिंग राकेश जी. हेलो, एक मिनट. हेलो, इट्स नॉट ओके, जस्ट वन मोर क्वेश्चन. अगर ग्रीन एनर्जी में इन्वेस्ट करूं तो मेरे बच्चे या एटलीस्ट उनके बच्चे के बच्चों को रिटर्न मिलेगा? स्टे अवे. ओके, नो, नथिंग एल्स. आई विल से स्टे अवे, क्योंकि जब जो चीज 3 रुपए में बनती है, दूसरे लोग 2 रुपए में बनाते हैं, और गवर्नमेंट अभी 6 रुपए में लेती है, आई डोंट ट्रस्ट द गवर्नमेंट. कल बोलेगी पैसा नहीं है. एक इंसान सिर्फ एक ही सवाल पूछा था, दिल से विनती है. वहाँ पीछे का क्वेश्चन. गुड इवनिंग राकेश जी, मेरा आपसे सवाल है. बोलिए सवाल सुन रहे. वो मोदी जी के रेजिम के पहले हमने मनमोहन सिंह जी के 10 साल देखे हैं. उसमें एक समय ऐसा आया था कि हाई इन्फ्लेशन, हाई ग्रोथ, हाई सेंसेक्स, एक समय था. अभी मोदी जी आने के बाद अभी आज की जो परिस्थिति है, इन्फ्लेशन को कम रखने का प्रयास किया जा रहा है, ग्रोथ भी उस हिसाब से उतनी नहीं है जितनी सरकार की अपेक्षा है, और वही सेंसेक्स में कहीं रिफ्लेक्ट हो रही है. तो इस देश के लिए क्या फायदेमंद है, हाई इन्फ्लेशन हाई ग्रोथ या लो इन्फ्लेशन एंड मेडिकोर ग्रोथ? देखिए, 2003 से लेकर 2006 तक इन्फ्लेशन बहुत लो था और ग्रोथ भी हाई थी. तो व्हाट इज दिस कंट्री नीड्स इज लो इन्फ्लेशन एंड हाई ग्रोथ, एंड वी विल गेट देयर.
Because up, if you have high growth in high inflation, it is the poor who are the most deprived. The rich are very happy. सर कैसीनो इंडस्ट्री का क्या भविष्य है भारत में? भारत में कैसीनो इंडस्ट्री का क्या भविष्य है? अरे बहुत अच्छा है, दुनिया में अब लोग लड़ रहे हैं कैसीनो में खेलने में। भारत में भी मेरी पोल्यूशन कैसीनो से। भारत में भी यही हाल होगा? क्यों नहीं होगा, भारत में घोड़े नहीं भागते हैं जी, भारत लोग भारतीय पिक्चर नहीं देखते हैं जी, भारतीय दारू नहीं पीते हैं जी, भारतीय खाने का शौक नहीं है अपने आप। अरे कैसीनो तो अपने महाभारत में लिखा है, पूरी महाभारत कैसीनो से हुई थी। हेलो सर, मेरा नाम गोपाल शर्मा है, मैं नागपुर की स्टार्टअप कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता हूँ। सर फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे लगता है मैं आफ्टर 20 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस आई हैव अ स्टार्टअप एंड आई लाइक व्हेन यू सेड यू नो इज इट इम्पैक्टिंग योर लाइफ, राइट? स्टार्टअप्स आर दे इम्पैक्टिंग योर लाइफ, सो वी टेक दैट एज अ चैलेंज एंड वी थिंक यू नो हम ऐसा कुछ करेंगे जिससे सबकी लाइफ इम्पैक्ट हो, तो ही करना चाहिए। मेरा क्वेश्चन सर इसके वैल्यूएशंस के बारे में, इफ यू कैन शेयर योर थॉट्स ऑन स्टार्टअप्स वैल्यूएशन। I think they are extremely overvalued. In the sense that if there are 10,000 startups, maybe two startups may give extraordinary returns. But the price at which people are putting in money, the risk-reward ratio is not in favor of the investor. And second thing is, these startups are in constant need of money. Who har din kaun paisa dega, I don't know this. See, you have money for 6 months, 1 year. Mere brother ke लड़के का स्टार्टअप है और 9 महीने में आ जाते हैं, चाचा लास्ट टू क्रोर्स। अरे मैं बोला अभी तेरा कभी लास्ट होने वाला है। सो क्वेश्चन इज वेर इज आई विल ब्रेक इवन नाउ नेक्स्ट मंथ, वो नेक्स्ट मंथ आता ही नहीं है। सो क्वेश्चन इज दैट इट्स माई ओपिनियन, आई डोंट वॉन्ट टू कॉज अ प्रॉब्लम एनीबडीज ड्रीम्स और एम्बिशंस और एंटरप्रेन्योरशिप, but I have to see this, say reality as I see it, and I reserve the right to be wrong. And in spite of my opinion, lots more of y'all will be far, far more successful than even you envisage, is my good wishes. यहाँ से एक सवाल। वहाँ से कंट्रोल हो रहा ना सर? हेलो हेलो, तिकट अंतर इकड़े गेशील। माइक इज नॉट वर्किंग, चेक करो अभिषेक, यहाँ से तब तक अगर क्वेश्चन है तो। गुड इवनिंग सर, वेलकम टू नागपुर, आई एम हेमंत। हेलो, वेलकम टू नागपुर, दिस इज हेमंत। देर हैव बीन सम प्रोग्राम्स अर्लियर ऑल्सो, पीपल हैव टोल्ड दैट from one year to other year, that is 2008 to 2009, Sensex was low at so and so point and then high was at so and so point. So they gave a list of 10 years, right? But then one sees that there is a high and low, but I want to stress that nobody has said that there is a point to point change. What is your question? संक्षिप्त में सवाल पूछिए, सिर्फ सवाल। 2008 में पहले 19,000 तक सेंसेस गया था और वो आया था 7,000 में, पर वो जो डाटा दिखाता है वैसा दिखाता नहीं, वो बोलता है कि 4,000 पॉइंट का ही सिर्फ फर्क आया। जो आपने जिसका डाटा लिया उसको क्वेश्चन करो, गलत डाटा लिया होगा। हाँ, गलत डाटा लिया, यही मैं बोलना चाहता हूँ। यहाँ से सवाल, नहीं सुनाई दे रहा। गुड इवनिंग सर, दिस इज रिद्धि वसानी, आई एम अ सीएस स्टूडेंट। वेल इनिशियली यू सेड दैट मार्केट इज हैजंट मेड एनी सॉर्ट ऑफ मिस्टेक, लाइक व्हाइल इन्वेस्टिंग वी हैव मेड अ मिस्टेक, सो हाउ कम वी हैव मेड अ मिस्टेक, लाइक इट्स नॉट अप टू यू। आई वांट टू से ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, ओके, सी मार्केट्स ऑलवेज दे गो फार बिलो फेयर प्राइस and okay. they go far above fair price, okay, right? We invest somewhere in between,
Yeah. Now suppose I invest in a stock. Okay. Now the stock doesn't go for 4 years. Right? Then should I say that the market is wrong or I am wrong? It's like, how does it matter? I mean, it doesn't depend up to us, right? But it depends on us, no? Because we chose the stock, no? Okay. Pitaji ne to nahi shaadi ki, apan ne kahi, no? So, what I want to express is, I don't say market is always right in the short run. But when I do an act in the market, over a reasonable period of time, it has to be right or wrong. If the market moves in a manner which is contrary to my act, then at some point I must admit I'm wrong. That's what I meant to say. In the short run, market may be wrong. You know what Warren Buffett said, no? That in the short run, the market is a voting machine. In the long run, it's a weighing machine. Hello. आखिरी के दो सवाल इस तरफ से एक लीजिए। Good evening sir, मैं पराग हूँ और आपका बहुत ही बड़ा फैन हूँ और जैसे सर सब लोग जानते हैं कि आप एक बहुत अच्छे इन्वेस्टर हैं उसके साथ साथ आप बहुत अच्छे ट्रेडर भी हैं सर तो हमारे जैसे यंग ट्रेडर्स के लिए कोई बुक्स या कुछ एडवाइस आप देना चाहेंगे जिसको हम फॉलो करें एक ही एडवाइस है खुद के पैसे से सट्टा करो ससुर ना फ्रेंड या पिताजी के नहीं दूसरा चीज नो वॉट टू से देख दो ही घोड़े अपने यहाँ अपने शेयर बाजार में दो ही घोड़े भागते हैं तेजी या मंदी तो ज्यादा एक्सपर्ट मत बनो हैव ब्रॉड आइडिया नो वॉट टू स्टेक एंड नो वेन टू टेक अ लॉस आदमी ये कर सकेगा तो कमाएगा सत्य में बट बहुत विभुत्र चीज है बहुत क्या यूनिक चीज है ये ना करो तो ज्यादा खुश रहोगे जो सवाल जब पूछ नहीं पा रहे थे वहां चले जाइए अभिषेक सिर्फ दो सवाल नहीं लेंगे आप सवाल सर इज देयर सो आप सवाल पूछिए प्लीज सर मेरा क्वेश्चन है जैसा आपने बोला कि यू हैव सीन लॉट ऑफ सक्सेस एट द सेम टाइम यू हैव सीन लॉट ऑफ फेल्यूर आल्सो जैसे यहाँ पे बैठे हुए बहुत सारे लोगों ने पिछले दो साल में जिन्होंने इन्वेस्ट किया है उन्होंने अभी जो उनकी मेंटेलिटी है सर तो इस मेंटेलिटी से उभर के लॉन्ग टर्म में मार्केट में बचे रहने के लिए आप क्या एडवाइस देंगे सर बाजार में रहो देखो सबसे अच्छा इन्वेस्टमेंट है सबसे पहले आपका एक्सपेक्टेशन ये बाजार आपको 1.5 to 2% का रिटर्न लॉन्ग टर्म में ज्यादा रिटर्न नहीं देने वाला ये एक्सपेक्टेशन से ही इन्वेस्ट करिए म्यूचुअल अच्छे म्यूचुअल फंड के थ्रू इन्वेस्ट करिए और सिप से इन्वेस्ट करिए जो कि आप हर लेवल ऑफ मार्केट में इन्वेस्ट करेंगे तो ना आपने नीचे में किया ना ऊपर में किया ना आपने टिप्स पे किया That is the best way to get the return. And return can be 15 to 21% over a period of time. Ek cheez aapko likh ke deta hun, ki aapka live LIC, na bank deposit, na PPF, usse sab jyada return aayega. But jo paisa SIPs mein dalte ho, aap bole na main ye policy le raha hun mere bachcho ki padhai ke liye, to aise SIPs daliye. Ye mera bachcha jab padhega, main nikalunga. Ya jab mere beti ki shaadi hogi, jab nikalunga. Jab ghar banaunga, jab nikalunga. Aise equity ke SIPs daliye. हेलो सर हम यहाँ पे आपसे सिप बताएंगे ये तो सबको ही बताता है राकेश झुंझुनवाला से ये एक्सपेक्ट नहीं करते सर लेकिन क्या करे भाई सच्चाई महक आती नहीं कागज के फूलों से कुछ भी ठोक दूंगा यहाँ पे कल पैसे लग जाएंगे तो कुछ रहोगे बोले आओ चलो फटाफट करते अपन आ जा दे फटाफट ले फटाफट सब चालू हो जाओ कल NSE में जाके 9:15 क्या देने का क्या बेचने का तो ऐसे अपन को झुमरी थले भेजेंगे गुड इवनिंग सर दिस इज पारुल आर्या आई एम स्टैंडिंग हियर सर आई एम एन इंग्लिश टीचर एंड आई वुड लाइक टू टेल यू 2 to 3 थिंग्स आई रियली अंडरस्टूड दैट यू टोल्ड मी एंड यू टोल्ड एवरीबडी हियर दैट वी शुड इन्वेस्ट फ्रॉम आवर ओन अर्न्ड मनी Right. I understood. I'm an English teacher. I am sure that 15 of my students must be sitting over here listening to you. Some different kind of energy, I don't know what, helped me. It's 1 week ago, I have heard about you. I'm not afraid to say in front of a huge crowd who are coming here and listening to you. एक हफ्ते पहले मैं आपके बारे में जानती भी नहीं थी मैंने स्कूप वूप पे आपका आर्टिकल पढ़ा था और तब मैंने बहुत अग्रेसिवली ये चीज सुना था कि मैं राकेश सर से एक बार मिलना चाहूंगी और एक हफ्ते पहले कहीं पर नहीं लिखा था कि आप नागपुर आएंगे कल मैं सिर्फ वर्धमान नगर की ओर जा रही थी और बैनर देखा मैंने और मैं आज आपके सामने खड़ी हूँ और आपसे सवाल पूछ रही हूँ टचवुड समथिंग इज हेल्पिंग मी आउट ओके अब आपने थोड़ी देर पहले फॉर्मल एजुकेशन की बात की थी
निर्जा मैम ने भी इस बारे में बात की. आई एम एन एम ए पोस्ट ग्रेजुएट. आई हैव नो नॉलेज ऑफ सी ए और समथिंग रिलेटेड टू दिस थिंग्स. बट क्यूरियोसिटी एक है और प्रैक्टिकलिटी को भी मैटर करती हूँ मैं. ठीक है, तो क्या एक ऐसी बंदी जो इस बैकग्राउंड को बिल्कुल बिलोंग नहीं करती है, अगर वो सीखने की चाह रखती है, शी हैज एन अर्ज टू लर्न, वो इस चीज में आगे जा सकती है? इनकी इंस्टीट्यूट है ना सर, आई एम श्योरली गोना जॉइन देयर इंस्टीट्यूट एज वेल, बट इट इज अ रिस्क. एवरीबॉडी इज टेलिंग मी नो, बट आई एम अ पर्सन हु फॉलोज द विल. फॉलो योर विल पारुल. मैं शेयर बाजार में जाने वाला तो सबने ना बोला. मैंने बोला ना, मम्मी ने तो बोला कोई शादी नहीं करेगा तेरे से. 27 साल का हो गया, पहले सीए में लेट किया तूने, लड़की कौन देगा सीए के बिना. और फिर शेयर बाजार में जाएगा तो कौन शादी करेगा. बोला ठीक है मम्मी, नहीं करने दो. तो खुद के पैसे से कर रही है तो कर्ज किसका, सुन मत. नेक्स्ट क्वेश्चन. नमस्ते सर, मैं जय कुमार. कुछ दिन पहले ब्रेकिंग न्यूज थी, राकेश झुनझुनवाला बाय जेट एयरवेज एट द रेट ऑफ 420. तब से कोई न्यूज नहीं है, तो मैं जानना चाहता हूँ जेट एयरवेज आपने क्यों खरीदा? इतने घाटे में कंपनी है, फिर भी डेब ज्यादा है. एक्चुअली क्या है, मेरी बीवी ने मुझे बोला था, वो भी है नहीं. फोन करके तेरे को बताऊंगा, उससे पूछ के. अगला क्वेश्चन. हेलो सर. सर माय नेम इज करण, एंड सर आई वांट टू आस्क दैट ऑप्शंस इज अ गुड वे टू ट्रेड और इज इट हाईली रिस्की? नो, ऑप्शंस. ऑप्शन में क्या बोलते हैं कि देयर इज अ बायर एंड सेलर ऑफ ऑप्शंस. नो, यस सर. तो बोलते हैं लगाने वाले की जेब खाली, खाने वाले की तिजोरी खाली. लगाने वाले की जेब खाली और खाने वाले की तिजोरी खाली, क्योंकि जो लगाता है वो तो उसकी 50 बार लगाता है तो 2 बार सक्सीड करता है. जो खाता है वो समझता है रोज का पैसा है, चलो घर में ले जाओ. फिर एक दिन मालूम पड़ा 50 दिन का ब्याज के साथ गया. तो इट्स अ गुड एमसी. एवरीथिंग इज गुड एंड बैड इन इट्स इन व्हाट फॉर्म इट इज. तब कि भाई आप क्या करते हो, खरीदते ही जाते हो, बेचते ही जाते हो, और यू आर हैविंग सम थियोरी, यू आर हैविंग सम स्ट्रेटजी. If you are a good trader, it's a good thing. Sir, I have read a lot about Jess Livermore, who was an American trader. And sir, whatever he has said, is that relevant in today's market also or not? Yeah, in ways it is relevant. Markets like human nature have not changed in the last 500 years. And no amount of automation, because you are basically governed by greed and fear. Yes, sir. And sir, one. So they are. It is important what he said, but what he said is not all the almighty truth. एक ही सवाल. आखिरी के 4 सवाल. गाइस, ये माइक जो सर्कुलेट कर रहे हैं, प्लीज बी रेडी. हेलो सर, जनरली देखा गया है कि मार्केट के अंदर शेयर लेने के बाद अगर वो नीचे आता है तो लोग एवरेजिंग करते हैं. आपके हिसाब से एवरेजिंग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? वेल, इट डिपेंड्स. इफ यू आर डूइंग अ ट्रेड, नेवर एवरेज. और ट्रेड इज नेवर एवरेज्ड. मेरी वाइफ ने मेरे को बोला एक दिन, अभी सट्टा करते हुए समझाओ तो क्या होता है. मैं बोला देखो, टाटा स्टील में तेजी लगती है, 100 के भाव में लेता हूँ. भाव 103 होता है तो और लेता हूँ. बोली कुछ बदला क्या? मैं बोला नहीं. बोले 98 होगा तो क्या होगा? मैं बोला बेच दूंगा. कुछ बदला क्या? मैं बोला नहीं. तो भाव का सट्टा ये होता है कि वधारे वधारे लेवानो, घतारे घतारे बेचवानो. तो ट्रेडिंग में कभी एवरेजिंग नहीं करने का, बिकॉज ट्रेडिंग इज मोमेंटम, राइट? इन्वेस्टमेंट में आई थिंक यू कैन एवरेज. व्हाट इज रॉन्ग? आई डू एवरेज समटाइम्स. सर, सिंस लास्ट 30 इयर्स DICGC कवर गिवन बाय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, present limit is 1 lakh rupees. I presume that it must be increased to 10 lakhs rupees. DICGC cover. Deposit insurance and credit guarantee. Of the banks? Yes. Don't worry, no bank in India is going to fail. If they fail, all will fail together, none will fail. So 1 lakh also doesn't matter, 10 lakh also doesn't matter. That's my opinion. Second question. A lot of Ponzi schemes are still continued in the market. For example, online lottery business. Why government is not banning that? Question is, I also know about a lot of Ponzi schemes. I don't go there. Why are you blaming the government? Blame yourself. कोई तुमको 3% ब्याज देता है महीने का, देता कहाँ से? आप समझे ना? Don't blame the government. Blame yourself. मैं तो जाके नहीं देता हूँ.
बोले द 1 लाख करोड़ दियो, महीने में 3 लाख दूंगा, मालूम पड़ा 6 इंस्टॉलमेंट आएंगे, फिर बाय बाय टाटा. सो यू ऑल्सो लुक विद इन योर सेल्फ नो सर, दैट व्हाट आर यू डूइंग सर. गुड इवनिंग सर. अभी आपने कहा सर कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए जिसको नॉलेज नहीं है. अभी जैसे मुझे म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट करना है और मैं डायरेक्ट शेयर मार्केट में भी उतरना चाहता हूं, तो एक नए इन्वेस्टर को कितने परसेंट में आपका अपना मनी डिवाइड करना चाहिए थ्रू म्यूचुअल फंड एंड थ्रू डायरेक्ट शेयर मार्केट? म्यूचुअल फंड 5% योरसेल्फ. ओके सर, थैंक यू. नेक्स्ट क्वेश्चन सर. आई एम राजेश लाहोटी. सर, यू हैव सीन सो मेनी बजट्स एंड आफ्टर 7 डेज, एग्जैक्टली 7 डेज, मोदी गवर्नमेंट इज कमिंग आउट विथ आवर बजट. So, what are your views on this budget and how do you see market, how will it react? See, I don't have views on budgets. I have view on expectations. My experience is that if there is a lot of expectation of budgets, then market goes up before budget and down afterwards. So, you judge the sentiment of the market on Friday. If it is very bullish, then I feel Friday market will go down. Right, but I feel the budget will be good, markets will react well to it. Namaskar, namaskar. Mic chalu karun dya. Check, check. Sir, namaskar. Mera naam Jayant Joshi hai. मेरा बहुत ही सिंपल सा सवाल ये है. बोलिए ना. कि आपने बताया कि जिनको ज्यादा नॉलेज नहीं है उन्होंने म्यूचुअल फंड का सहारा लेना चाहिए. राइट. और अभी आपने दूसरी जिक्र ये किया कि उन्होंने सिप के थ्रू जाना चाहिए. कहीं मैंने ये भी पढ़ा था कि सिप से अच्छा यदि आप म्यूचुअल फंड जब मार्केट लो है तब एक मुश्त में पैसा लगा दे तो दैट वुड बी बेनिफिशियल. और यदि ऐसा है तो सच है क्या? बट जोशी जी, उसमें एक प्रॉब्लम होती है ना सर, कि बाजार गया 9,100 का बाजार जब 8,300 हुआ तो बहुत लोगों को लगा अब तो बाजार 10% घट गया, अभी यार ले लो. उन्होंने ले लिया, फिर बाजार हो गया 7,500, फिर लोगों ने बोला ये क्या क्या घटेगा, तो घटेगा ही नहीं, तो उन्होंने जब ले लिया फिर बाजार हो गया 6,800 जब पैसा ही नहीं था लेने को. तो सच्चाई ये है कि ये ऊपर ऊपर क्या है और नीचे नीचे क्या है बहुत मुश्किल है मालूम करना. तो क्या होता है कि आप सिप्स में डालते हो ऑल द टाइम, हर मंथ में डालते हो, तो यू पुट एट अ इक्वल वैल्यू ऑफ द मार्केट विदाउट जजमेंट. और मैंने उसके साथ एक चीज भी समझाई कि इस बाजार में 15-21% से ज्यादा रिटर्न आना बहुत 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 मुश्किल है. तो वो रिटर्न चाहिए तो इस बाजार में आइए, नहीं तो घर में अच्छे दाल चावल खाइए और मजा करिए. गुड इवनिंग सर, फ्रॉम हियर. हेलो सर. सर, मैं पूनम खंडेलवाल, आई एम आल्सो चार्टर्ड अकाउंटेंट. यू सेड अबाउट चेंजेस इन लेबर लॉज आर रिक्वायर्ड एंड ऑल द स्टूडेंट्स हियर ऑब्वियसली वुड वांट टू नो व्हाट टाइप ऑफ चेंजेस कैन अफेक्ट द इकोनॉमी. व्हाट स्पेसिफिक? वेल, यू कांट फायर. व्हाई डू यू थिंक द सिल्क, द कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री इन बॉम्बे वेंट सिक? Because you can't discharge the labor. I don't say the mill owners were made out of gold. But the fact is that if I cannot, business goes through ups and downs. If I cannot discharge labor when I don't have orders, then why will I hire anybody? Okay. And you say I will get contract labor. I'm not going to take contract labor. I want to train the person. I want to make him permanent. Then I have got thousands of welfare provisions. Nobody follows them. Still they are there. So there are so many changes which have to be made in labor laws. A company employing more than 100 workers cannot be closed without permission of the state government. Why? I think to protect the job of 10 million people in the organized sector, we are leaving employment generation of 10 million people every year to the dogs. Okay. We have to change these labor laws. So you mean liberalization, a liberal approach? A liberalization in all aspects. You know, I mean, you see the law, you see the infrastructure. Why do you think labor law applicable to the software industry? Which has been the highest growth industry in this country in the last 2 decades? Software, is there any labor law there? There is free iron fire.
It is all thinking of that. You think of it, it's a joke. The communists are against capital. And the biggest symbol of capitalism is interest. And they want high interest. Communists ko to byaj khana hi nahi chahiye, uske liye haram hai. So this protective thought will give us permanent prosperity, I think, is the biggest. God bless Mr. Nehru and his socialism. But it is affecting all of us. Sir, one last question. हेलो सर, मैं भी पूनम मैम का स्टूडेंट हूँ, सी आई पी सी सी में हूँ. सिर्फ एक स्टॉक मार्केट का इतना नॉलेज नहीं है, बस आज मैम ने बोला कि कंपलसरी आज आओ और अटेंड करो, देखो कितना समझता है. और एक जेन्युइन क्वेश्चन है कि आपने हिंदुज्म में बहुत बात की और वो मुझे बहुत पसंद आई. तो मेरा एक सिंपल क्वेश्चन है कि आप इतने सक्सेसफुल हुए हो, उसमें आपका ट्रस्ट और आपका जो बचपन से लेके यहाँ तक का जो जितने भी आप पे संस्कार हुए, उसका कितना फायदा हुआ है, जितने तुम यहाँ पे सक्सेस आपको मिला है उसमें? पहली चीज तो मैं बोलता हूँ, आज तो मैडम ने बोला यहाँ आने को, अब तेरी तो उम्र है, मम्मी बोलेगी लड़की से मिल ले, क्या करेगा? नहीं बोलेगा, नहीं जाऊंगा मम्मी. देखिए, संस्कार तो भगवान और माँ बाप बनाने वाले हैं. मेरे को लगता है कि जो संस्कार मेरे पिताजी और मम्मी ने मुझे सिखाए, उनका बहुत बड़ा हाथ है मेरे बनने में, जो भी मैं कुछ हूं. क्योंकि संस्कार से ही आदमी व्यापार में वो काम कर, आदमी व्यापार में क्या काम करेगा, कैसे काम करेगा, उससे संस्कारों से ही सीखेगा. तो मेरे को लगता है कि मेरी जो मेरे माँ बाप ने बड़ा किया, जो तरीके से बड़ा किया, जो हिसाब से, मैं बहुत क्यूरियस बच्चा था, मेरे फादर मेरा हर क्वेश्चन आंसर करते थे, जो मेरे फादर ने सिखाया कि भाई सही काम करो, आप समझे ना. मेरी मम्मी का जो आशीर्वाद था, मम्मी बोले तकलीफ हो तो भी, कौन कहाँ जाके, आज मेरे पिताजी नहीं रहे, मैं हमेशा उनके साथ रहता था, भले कितना पैसा कमाया मैंने, मेरे माँ बाप के साथ रहता था और अभी भी मेरी माँ के साथ रहता हूँ. तो कुछ भी तकलीफ हो तो पिताजी थे ना बोलने, जिस दिन पिताजी नहीं रहे, एक्चुअली अभी मैं 56 उम्र साल का हूँ, उनके 49 साल की उम्र में मैं घर में सबसे छोटा हूँ, पर पिताजी नहीं रहने से कैसा अकेलापन रहता. तो उनके संस्कार जो थे, जो उन्होंने सिखाए, दे हैव प्लेड अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट रोल इन माय लाइफ एंड आई विल ऑलवेज रिमेन ग्रेटफुल टू देम. सर, ऑन द लास्ट नोट, वन इज सेंसेक्स 40,000 कब जाएगा? देख, मैंने ईश्वर राय को बोला है डेट पे आने के लिए, अभी मैसेज भेजाई, उसी लिए देख रहा था आंसर आया क्या, लेकिन क्या आएगी वो डेट पे, लेकिन कब आएगी मालूम नहीं है, बट मेरे को लगता है 2020 के पहले आ जाना चाहिए, उम्मीद है, उम्मीद पे दुनिया कायम है. सर, आपका आज का एक्सपीरियंस और आपका अनुभव कैसा था, अगर आप बता दें नागपुर के निवेशकों के? वेल, आई थिंक बहुत अच्छा तो लोगों को नहीं लगा होगा, क्योंकि सबको एक्सपेक्टेशन था. लिए मैंने तो बिल्कुल बोला सिर्फ में पैसा डालो, अच्छे म्यूचुअल फंड में डालो, और आपको फीलिंग भी हुई कि भाई राकेश बोला ये थोड़ा कोई बोलने आया था, लेकिन दुनिया की जो सच्चाई है वो तो मैं बोल, जैसे मैंने देखी है वैसे ही मैं बताऊँगा. मुझे बहुत अच्छा लगा, नागपुर बहुत साफ सुथरी सिटी लगी है, ब्रॉड रोड से अभी तक जो देखे हैं, अच्छी कचौड़ी खिलाई इन्होंने, हाँ समझे ना. And Nagpur is a great city of learning also. So good. Thank you.